नमस्कार नमस्कार नमस्कार। मेरा नाम है राजीव कुमार बजाज जाने आके भी और मैं हूँ इस वक्त एडवोकेट प्रदीप नाम्बियार जी के साथ। प्रदीप जी नमस्कार। नमस्कार सर, नमस्कार। और प्रदीप जी और मैं हैं नेशन नाव पर, नेशन नाव हमेशा आपके साथ। आप सब लोगों को जय हिंद, जय महाराष्ट्र, जय भवानी, जय शिवाजी, वंदे मातरम, वंदे मातरम, जय सियाराम, हर हर महादेव, हर हर महादेव, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, गुड इवनिंग, शलोम, कुनिचिवा, निहाओ। प्रदीप जी हमारी आंखों जांबो। सो प्रदीप जी, द इजरायलीज फायर्ड मिसाइल्स एट ईरान यस्टरडे, सम ऑफ देम एक्सप्लोडेड एट द सिटी ऑफ इस्फाहान, वी डोंट नो व्हाट इज द काइंड ऑफ डैमेज दैट वाज डन, आई होप इट स्टॉप्स नाउ, because nobody can afford this thing to escalate. If the Western powers who are backing Israel right now, they get behind Israel and Iran is able to muster the support of the Chinese, the former Soviet Union in the shape of the Russian Republic and some Muslim nations, we could have a really sticky situation on our hands. I hope it doesn't happen. War doesn't help anybody. War right. doesn't help any situation. Escalations of tensions of this kind doesn't help anybody. Not That's the right. economy, not the people. Endless suffering, endless damage to basic yes. infrastructure will take decades to build. It's all rattled and shattered in a day. And then there's no end to this kind of menace. It goes That's on right. and on. That's right. That's right. So I hope they're able to find some way in which they can kind of cause a cessation of call for a cessation of hostilities and say, all right, half time, we'll begin again maybe in 10 years or something to that effect. I'm not sure if that's really going to happen, because at the moment temper seem to be high, and I don't see Benjamin Netanyahu, the Prime Minister of Israel, relenting right now. He's also said that he's going to remove every Palestinian from Gaza and he's going to replace them with Israeli settlers. That's what he says, because the Israelis can't forget what took place on the 7th of October 2023, and they say we'll never allow that kind of a situation to occur again. And the only way they say, the only way that they will have security will be if there's not a single Palestinian in or around Israel. Sir, war has a limited purpose. The limited purpose is destroying the enemies of the state within and coming back, like India did, where 2611, after 2611, no, forget not after 2611, Balakot and surgical strikes. A limited option. Aapne terrorist ko maar diya, the coordinates were given, you destroyed the target, came back. Now, you can't go and have an all-out aggression, try to conquer a particular place and keep your forces there, because then it's an endless war. There's no full stop to it. There's no end to it. Because there's going to be retaliation, you'll have to have new ways of continuously keeping yourself in that occupied territories. So it's a never-ending situation. So it's basically you hit your target, strike your target, come back, and that's the end of it. There is no, because international borders are already mostly 99% determined everywhere. Yes. Except in few places like Indochina border, where you have a huge place which. It seems to be undefined. The Chinese claim, we claim, the yes, Chinese yes, claim. Yes, yes, yes. Undefined borders. Yes. And then, very unfortunately, what has happened is, I hope whenever, whichever is the new government which comes in all likelihood, it will probably be Mr. Modi again for the third term. I hope the Prime Minister, Narendra Modi, I hope he resigns the sovereignty that we granted in 1948 to the Chinese on Tibet. That was V.K. Krishnamenon's idea, and rightfully speaking, we should resign it, we should withdraw it, and we should say, whereas you may have suzerainty over Tibet because of the fact that you are in occupation of that territory, we are now resigning our earlier proposal that you have sovereignty over it. I mean, it should be a tit for tat. They don't recognize Arunachal Pradesh, Nagaland, and a couple of other areas as belonging to India. I think we should reciprocate. I think we are doing well, having stockpiles of weapons placed in the Indochina border, which never was the case earlier. And taking the last village as the first village,
and Modi working on development on the Far East areas. Now, these are the changes that earlier, you know, our army used to have find it very difficult to reach the Indo-Chinese border. And now, things are so, at least much more easier than it was about 10 years back. So, these things where communication is concerned, development is concerned, I think Prime Minister Modi and his team has done a fantastic job on all the border areas, which he says, it's not our last village, it's our first village. And we'll build it as a first village. However, Mr. Subramaniam Swamy says, the Chinese have taken over 4,000 square kilometers of Indian territory ever since Mr. Modi has become Prime Minister. That's what Dr. Subramaniam Swamy says. But the undefined borders we have taken over, I mean, it's undefined. So wherever we go, that's our place, and wherever they enter, it's... So but it's Dr. Subramaniam Swamy says that there was a status quo in 2014 when Mr. Modi came to power. 4,000 square kilometers of territory have been taken over by the Chinese and we haven't got it back. And here I must say that the memorial built to Major Shaitan Singh at the Nathula Pass, Rezangla Pass, not Nathula, Nathula was in 1967, at the Rezangla Pass has been demolished. And in fact, that has now been designated no man's land, where we actually used to patrol. So the army is kind of disturbed over it. In any event, that's for another day. Even after the Doklam, where our soldiers had actually given them a bloody nose, we never opened our mouth. We just said this is our casualties and we kept quiet. Chinese had a tough time justifying their body bags and the deaths, and they had to. I mean, that's the difference. I think India. अब तक कोई डिक्लेयर नहीं किया कि हम इतने घुस गए 10,000 किलोमीटर ले लिया 5,000 किलोमीटर ले लिया बट द डैमेज दैट वी डू इज ऑलरेडी ऑन रिकॉर्ड द ओनली थिंग इज दैट एवरीबडी इज वेटिंग फॉर अ प्रॉपर स्टेटमेंट टू कम फ्रॉम द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया वेयर इन समबडी लाइक सोनम वांगचुक ऑल्सो सेज दैट द लद्दाखी शीप हर्डर्स हु यूज्ड टू graze their sheep in a particular area are not being allowed to do so now by the Chinese army, not the Indian army. And that needs clarification. That's all that I'm saying. We need somebody high up in government to come back and say, all right, we have a problem here, we don't have a problem here. Otherwise, why would a man like Sonam Wangchuk, who was supporting Mr. Modi till last year, suddenly say this? You know, you have Chinese complaining about Indians stockpiling weapons on the Indo-China border, which we never said that we did. But the report came from there that you are piling up arms on the Indo-China border, and that is against the terms that we have, bilaterals. So things are happening. We are keeping mum, we are entering, and we are just keeping staying mum. And Dr. Subramaniam Swamy also says he's a honourable man. As Dr. Subramaniam used to call him, a very honourable man. Dr. Subramaniam Swamy also says that there are some friends of this present government who owe a lot to China, which is the reason why that this present government is keeping quiet on Chinese incursions into our territory. That's what he said. But the Prime and Minister he's been saying it again and again. The Prime Minister said, koi aaya nahi, koi gaya nahi. No, but he's always vocal about business interest, Indo-China business hona chahiye, trade and commerce. So why does he, why does he not talk about the 4,043 square kilometers that everybody is talking about, and you need including to, their own MP? You need to have an undefined, the longest border that is undefined, the Indo-China border. It was not undefined. It was very well defined by the Indian Army and the Chinese Army. Till we are talking about the entire border. Yes, I am talking about the entire border, right from Ladakh up to Arunachal Pradesh, right to the last place where the sun first shines on India. It was very well defined by the Indian and the Chinese Army till the Chinese decided to change the status quo. So, I am saying at some point of time we expect a statement, or we expect clarification, or better still, why not take a press party there? Right beyond Ladakh, right where the Ladakhis say that the Chinese have entered. And show everybody that ye to apna bhai, abhi apne baasi hai. What's the problem? Because all the journalists who have requested for passes to be able to go over there, the passes have been refused. I mean, Prime Minister Modi has learned the hard way that 2002 se leke 2013 tak, the farther he kept the journalists away,
He has succeeded in his job. He has succeeded as chief minister. He has succeeded making Gujarat. Answering to these queries, he always believed. In fact, all the philosophies that he talked about, he said, मैं अपना काम में विश्वास करता हूँ, अपना काम ढंग से करता रहता हूँ, और वही सफलता का राज है। आप हर बार ये पॉइंट दोहराते हो कि राष्ट्रीय सुरक्षा को लेकर के मोदी जी की जो छवि है उसको कोई उंगली उनकी उसकी कोई उंगली नहीं पकड़ सकता। लेकिन अगर ये बार बार लांछन लग रहा है, आरोप लग रहा है कि 4000 स्क्वायर किलोमीटर कम नहीं होते हैं, चाइना ने अगर हड़प लिया है हिंदुस्तान का, तो उसके ऊपर कोई स्पष्टीकरण आना चाहिए, मुझको ऐसा लगता है। सर डोकलाम में डोकलाम इज पार्ट ऑफ भूटान, इट वाज अ फेवरेबल कंडीशन व्हिच आवर आर्मी एंड द गवर्नमेंट जस्ट केप्ट मम एंड वी हैड यू नो रंबलिंग्स अक्रॉस द बॉर्डर एंड रंबलिंग्स अक्रॉस द वर्ल्ड दैट द फर्स्ट टाइम सो मेनी चाइनीज कैजुअल्टीज आर देयर। हमारे ऑफिशियल एक भी स्टेटमेंट नहीं था कि हमने इतने चाइनीज को मारा, हमारे तरफ से कोई स्टेटमेंट नहीं था कि वी हैव गिवन देम अ ब्लडी नोज, देयर वाज नथिंग ऑफ दैट। द रंबलिंग्स केम फ्रॉम अक्रॉस द बॉर्डर एंड फ्रॉम ऑल अक्रॉस द वर्ल्ड एंड द स्मॉल फोटोग्राफ्स यू नो कमिंग आउट दैट द बॉडी बैग्स एंड अलग अलग तरीके से जिस प्रकार से उनको द फाइनल राइट्स ऑफ द सोल्जर्स बीइंग कमिटेड विद चाइनीज आर कंसर्न्ड। सो यू नो द पीपल बिलीव Prime Minister Modi, where Rashtra Suraksha is concerned, he believes that he is going to give his best wherever border just Sena or Seema par. Jaise Amit Shah bar bar keh raha hai ki the nation is totally safe in Prime Minister Modi's hand. So if we are in a favorable position, why you need to take a media out there and create more problems and create tensions where there is no tension at all? So there were about 24 Indian casualties, if I'm not mistaken. And the Chinese? Where? These boys lost their lives. I think they fell into the river. And after that, what has happened is we don't know. Because have the Chinese left that place? Is it still with us? What has happened? We don't know. Because we came up with our casualties, but China never came no, up with our casualties. No, that is because that is the Indian Army's tradition. Yes, the Indian Army tradition is very, very clear. Indian Army tradition also never said that how many Chinese was, why should we know? Because we didn't pick up their bodies. We don't know. Because unless and until the bodies are with us. Like, for example, as far as Kargil is concerned, the bodies were with us. So, therefore, we were able to do a body count. So and we, say, bhai, aapki laashe hain, aap leke jao. So, we gave them a very honorable final send over to our soldiers who were martyred. But the Chinese couldn't do that. The Chinese never do that. The Chinese don't do that. And the Chinese never ever come up with the... So, anybody quoting the Chinese? No, he's not quoting the Chinese. He's quoting himself. He's not quoting to the Chinese. The Chinese have said we have not grabbed any party at all. I think, Pradeep ji, you are confusing between the Galwan River clash which took place and Doklam. Doklam is in Bhutan. That is... Donglang, what the Chinese called, there were no casualties there. The Indian Army was just able to push back the Chinese because the Bhutanese government was with us. What happened here is the Galwan River, which is where the Galwan River. Yes, which is where we lost 24 of our boys, and the Chinese casualties keep mounting. So we don't know how many actually died. According to the old Soviet, now Russian Novosti Press Agency. There were over 72 Chinese casualties, Chinese deaths. Casualties, we don't know how many got injured and so on. But we don't know what the state of the road over there is at the moment. But in any event, without an official clarification, we don't really know what's happening. Let's ask Ali Darowala Sahab. Darowala Sahab, namaskar. Namaskar. Good evening. Good evening, sir. How are you? Jai Sri Ram. Jai Sri Ram, sir. What a snazzy t-shirt. How nice. Lovely. So, sir, what do you think? First phase of elections is over. Correct. How is the BJP done? Sir, the बोलते ना जो विजय की लाट है वो आप लोग बहुत जल्दी देखेंगे. Let us not start celebrating. We have full 1 month to go till 13th May when it starts in Maharashtra and till the 5th of June when the results are going to be declared. We are not going to speak like fools on the prestigious channel, but I can tell you, Afki Bar 400 Par, if you remember Sanjeev sir, Pradeep sir, the show we started nine and a half, 1 year back, Afki Bar 400 Par, Nausal, Bemisal,
And now we are hitting the fag end of this campaigning. You can see how relentlessly our Prime Minister, Devendra Fadnavis ji, Yogi Adityanath, and each and every office bearer is working relentlessly. There is no trail of money been seized by the agencies, but the Election Commission has surpassed 4,632 crores. The highest money seized was in Rajasthan. It is the most highest number of money that has been seized. Ab ki baar paise ka vapar nahi hoega. There will be a very fair electoral process that is going to be followed. Ji. And Modi ji and our party is going to win on the flagship programs, on the work that we have done, and with thumping majority. I am saying with thumping majority, we are going to come back because, not that we do not have an opposition, we have fools in front of us, but the Prime Minister and his team has worked for 9 years, which the results are there. If I start reading those results out to you, our 1 hour program will fall short, sir. No, but I would like to know from you, sir. Sir, I would like to know from you. जैसे उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश में ठाकुर और राजपूतों ने एक महापंचायत की एक हफ्ता पहले की बात है, मतलब इट बी आइदर द 11th और द 12th, 11 या 12 तारीख को मेरठ में महापंचायत हुई, जहां पर एक रेजोल्यूशन पास किया गया ओवर अ कमेंट मेड बाय अ गुजरात मिनिस्टर ऑन राजपूत, आफ्टर विच द सेड मिनिस्टर अपोलोजाइज प्रोफ्यूजली एटसेट्रा. But what they said was, इस बार बीजेपी को वोट नहीं देंगे. तो सर ये ठाकुर और राजपूत वोट जो है, ये तो मतलब बीजेपी का बिल्कुल लॉयलिस्ट वोट है सर. जब बीजेपी को कोई पूछता नहीं था, ठाकुर और राजपूतों ने, तो बीजेपी का झंडा लेकर के चले हैं सर पूरे उत्तर प्रदेश में. तो डोंट यू थिंक somebody should have gone and talked to them or something like that? Because already Western UP में तो चुनाव हो गए ना सर. Rajiv sir, Pradeep sir, it is really unfortunate that in a party, in such a large party where 18 crore members are, 18 crore people are members of such a prestigious party, Gee. We do have fools, I'm telling you, I'm repeating my words, we do have fools who run their personal agenda, and these people really need to be tamed, a strict action has to be taken. As you said, and as we heard, that Sadhvi Pragya Singh, unke upar, when Modi ji said that she will be punished, you saw what he means. Sir, what he said was, मैं माफ नहीं करूंगा. He didn't say she'll be punished. उन्होंने कहा मैं माफ नहीं करूंगा, जो गांधी जी के बारे में उन्होंने बोला ना, माफ नहीं करूंगा. And he did not give her a ticket again. But hats off to him. That's what I'm saying. मानना पड़ेगा. That's what I'm saying. जी. Over here, what damage has been done because of this Gujarat sitting candidate is irreparable. But I can assure you on this research, Professor, I would like to connect to the sentiments of the Rajput and the Thakur Parivar. बीजेपी में ऐसा कोई भी विचारधारा नहीं है. वो लोग इतने ज्यादा प्रिय है हमारे को, वो लोग इतने ज्यादा प्रिय है, और हमारा टॉर्च बेरर अगर आप कहते हैं तो ये समाज है. तो ऐसे बुजदिलों के, कायरों के स्टेटमेंट्स के ऊपर इन्होंने पूर्ण तरीके से दुर्लक्ष करना चाहिए. और जो जो एम, जो झेंडा और जो मैंडेट मेरा प्राइम मिनिस्टर लेके चला है, उसको सपोर्ट करना चाहिए, ना कि बल्कि ऐसे मूर्ख स्टुपिडिटी को सपोर्ट नहीं करना चाहिए. यू नो, राहुल गांधी जी का कहना है कि लोकतंत्र को बचाने का इलेक्शन है, दिस इज एन इलेक्शन टू सेव डेमोक्रेसी. 10 साल से देश के आत्मा को मोदी जी ने जख्म पहुंचाया है, जख्म दिया है, उस जख्म पर लोकतंत्र का मरहम लगाकर लोकतंत्र को बचाना है. आपने जख्म दिया है दारोगा साहब, आप जो मोदी साहब ने 10 साल इस सरकार के हृदय को, इस सरकार के आत्मा को, इट्स अ टाइम टू फ्री दिस कंट्री, इट्स अ टाइम टू सेव डेमोक्रेसी. सो दिस इलेक्शन एज पर राहुल गांधी इज टू सेव द डेमोक्रेसी, एंड राहुल गांधी बिलीव द डेमोक्रेसी इज गोइंग टू विन. दारोगा साहब, प्रदीप सर, आंसरिंग टू योर क्वेश्चन एंड वेरी प्रैग्मेटिक आंसर, राहुल गांधी ने कहा क्या ये डेमोक्रेसी, ये कॉन्स्टिट्यूशन खतरे में है? मैं एक बात उनको पूछता हूँ, जो किताब, जो कॉन्स्टिट्यूशन लिखा गया, द ओरिजिनल मैन्युस्क्रिप्ट, द ओरिजिनल बुक, इफ यू सी एंड इफ यू सी ईच एंड एवरी पेज हैज अ ड्रॉइंग ऑफ द रामायण एंड द महाभारत ऑन दैट, उसके ऊपर जिसकी ये लेके वचन लेके जो मैनिफेस्टो बनाया इन्होंने कि इसको हमें बचाना है, उसके ऊपर जो ओरिजिनल मैनुस्क्रिप्ट के ऊपर रामायण और महाभारत जो सनातन धर्म का
आह्वान जो अपमान इनके सहयोगी ने किया उसके बारे में राहुल गांधी जी एकदम चुप है। तो ये हिंदू धर्म जो है, ये यहाँ पे जो पॉपुलेशन है, रिगार्डलेस ऑफ देयर कास्ट एंड क्रीड, हैव नॉट अटर्ड अ वर्ड एंड आस्क्ड राहुल गांधी अ क्वेश्चन। अब ऐसे लोगों के साथ खंधे को खंधा लगा के बैठे हैं जो कहते हैं कि हम जब पावर में आएंगे, सत्ता में आएंगे, इस सनातन धर्म, ये जो एक वायरस है, हम इसको मिटा कर रहेंगे। तो जो कॉन्स्टिट्यूशन का फैब्रिक है वो हर पन्ने के ऊपर रामायण का मैन्युस्क्रिप्ट और पिक्चर्स और ड्राइंग्स है, उसी को ये लोग ने चैलेंज किया। तो ऐसे लोगों के जबान को आप भरोसा कैसा रख सकते? राहुल गांधी तो उसके बारे में कुछ भी नहीं कहते सर। उसमें बादशाह अकबर भी है और टीपू सुल्तान भी है, रामायण से शुरू होता है और टीपू सुल्तान भी है उसमें और बादशाह अकबर भी है सर। ऐसा नहीं है कि वो बाकी सब नहीं है, वो लोग भी हैं। ये बात बिल्कुल ठीक है कि उसके पहले पन्ने पे, सबसे पहले पन्ने पे श्री राम लक्ष्मण सीता जी और हनुमान जी की तस्वीर है, एब्सोल्युटली करेक्ट, ऐसी बात नहीं है। लेकिन सर आप मुझे ये बताइए, ये हमारे पुरुषोत्तम रूपाला साहब जो हैं मंत्री हैं सर, दिल्ली में मंत्री हैं, उनको क्या जरूरत पड़ गई? मैं फिर उसपे उसके ऊपर मैं वापस आ रहा हूँ। लाइक फॉर एग्जाम्पल, यू देर इज आई एम नॉट ट्राइंग टू प्रेज यू बिकॉज यू नो यू आर राइट हेयर इन फ्रंट ऑफ अस, यू आर सच अ रिस्पॉन्सिबल पर्सन। Even when you don't agree with something, you say, hey, listen, this is my personal view and I'm doing it like this. And you are very, very sensitive to what may go against the BJP or what may go against what the Prime Minister is planning to do. So, Purushottam Rupala sahab, mantri hai sir, Delhi mein mantri hai, Rajkot se. Unko kya zarurat pad gayi ye bolne ki? Ke Rajputon ne to apni betiyan de di Mughalon ke paas aur hum Sawai Man Singh ko to mante nahi, wo to Hawai Man Singh hai. Bhai ye kya matlab hua sir? I mean, come on. Sir, it was really embarrassing, the statement. I'm telling you what happened in that point in time, what must be the situation, we all know what happened. Instead of iske upar sarhana karke, ye jo unfortunate incidents wo waqt mein jo hue the, usko aap uske upar, you try to then not cover up, you like do not put salt in a wound. And what happened at that point in time, what may be the circumstances at this 100, 200, 300 years down the line, we do not know. But making a mockery of the compulsion what was there at that point in time is totally, we need to support the wound at that point in time that particular community must have gone through and not make mockery and you troll such a community. So that community is really the torchbearer. They have worked. आजादी में जब उन्होंने जान अपना खून निचावर किया उसके बारे में क्यों नहीं आपने किया? जो एक मिस्टेक हुआ था वो मिस्टेक को आप भूलने नहीं देते। यही तो चला आता है सर, ये सेपरेशन, ये पार्टीशन, ये जो जातिवाद, ये सर इसको आप लोग छोड़ते नहीं है। जब तक आप ये सब चीज को छोड़ेंगे नहीं, देश विकसित और उन्नति की तरफ कैसा मेरा, मेरा, मेरा पूछने का तात्पर्य सर वही की है सर कि आपको लगता नहीं कि जहां तक बीजेपी का सवाल है, सबसे बड़ी बात है मैं मानता हूँ मोदी जी वापस आ रहे हैं, लेकिन जैसे नवनीत राणा जी ने अभी अभी कहा कि सिर्फ मोदी जी पर निर्भर मत रहिए, आपको बूथ पर जाकर के ये देखना है कि आपके जितने वोटर हैं जाकर के वोट तो करें। अरे मोदी जी थोड़े लाएंगे बूथ के ऊपर वोटर को, वो तो वर्कर्स को काम करना पड़ेगा ना। तो मेरा ये कहना है कि जस्ट बिकॉज यू हैव मोदी डज नॉट मीन दैट विक्ट्री इज अश्योर्ड, यू हैव टू वर्क फॉर इट। आपको लगता नहीं है कि द बीजेपी, बिकॉज देर आर सिक्स मोर फेजेज लेफ्ट, सात फेज में इलेक्शन है सर, देर आर हाउ मेनी फेजेज, सेवन फेजेज, Six more phases are left. Don't you think the BJP should not allow themselves to be lulled into this kind of a complacency that they've already won? Correct. What do you think? Correct. Rajiv sir, Pradeep sir, you must be saying as on the broadcast that each day we are taking programs, we are connecting to all the communities across. My specialization is in the minority in Pune. We are going traveling across. We are having this meeting. And it is not the end. I even say it is the beginning. And as Navneet Rana ma'am said, she said very perfectly right. And we realize this not now. We have been preparing last 1 year. There have been booth adhyaksha who have been prepared. Har aadmi ke upar 30 logon ki zimmedari di hai. वो लोग जाके उनको कनेक्ट कर रहे हैं, उनका रजिस्ट्रेशन है नहीं है देख रहे हैं, और उतना बारकाई से काम यहाँ पे महाराष्ट्र प्रदेश चंद्रशेखर बावनकुळे जी की अध्यक्षता में काम हो रहा है। करेक्ट, शी हैज अगेन रिमाइंडेड अस वी नीड टू टेक इट वेरी सीरियसली। नाउ वी नीड टू स्टॉप आवर कैंपेनिंग ऑन द मीडिया एंड ऑन द
platforms and this banner and all that, and we need to get down to the booth, reach to the houses of people, whether they are there, they are registered or no, their name is appearing or no, or systematically you see that lists are disappeared. And like last time, there was a certain complaint that came that all the BJP voters from the upmarket in our area, their names had disappeared. So all these miscreants do not happen. There be a very fair voting. Everybody gets a chance, and the most powerful leader emerges. That is the beauty of democracy. That's the real essence and the beauty of what is happening in our country. You know, Darwala Saab, Rahul Gandhi has highlighted the problems of unemployment in his own way. Now, he has said, I went to a railway station. Rahul Gandhi ji went to a railway station. He found a porter there, a coolie, who was a civil engineer. A civil engineer, he's a porter. He says, I asked the civil engineer, what are you doing? He says, I'm doing the job of a coolie because I am not having a job. I spent lakhs of money giving a private college, whatever fees is required. I became a civil engineer and today I'm carrying bags because there's no employment. Now, Rahul Gandhi believes that this is not Rahul Gandhi's India, this is not Congress's India. Narendra Modi, he says, has created barrier, darar banaya hai job market aur Indian youth ke beech mein. Bada darar Modi ji ne paida kiya hai. Aur only Congress, with its pehli naukri pakki hai, alag alag employment scheme se, is desh ke unemployment ko theek kar sakta hai. Now, how do you see that? It's a very significant statement with an example that he has given, Darwala Saab. Is it going to, how it's going to affect the minds of the people? It is. A civil engineer, coolie. Sir, to be very honest, that there is work at the railway station, I really appreciate. I take pride in saying that a civil engineer, rather than sitting, taking loan and cribbing, or even rather not having a job, taking some drastic step, he has gone to the railway station, he is picking up the luggages, he is earning a livelihood. The fact there is so much of work happening at the railway station, he's gone over there. But it is very unfortunate, ironic that a civil engineer needs to do a job. I wish and pray he gets appropriate appointment for his job. But coming back, as to there were lots of jobs and they became unemployed over 9 years, it's really very funny. Why did this happen? I would say you had 50, 60 years. I have to say each and every one of us should have been employed by now. So what happened? Like you are asking so many questions. You were there for 60 years, you had the power in your hand. Why did the country come to such a situation? We are working. I am saying miracles have not happened. People are all not employed. We need to work. We are working in it. And Honorable Modi ji is trying his level best for creating employment. At the same time, he stresses, since he comes from a business community, the Gujarati community from Gujarat, he stresses on self-employment. Self-employment, no matter what, however small it is, has its own pride. You should not be ashamed in doing any kind of job, any menial kind of job. But this is not done. I feel that everyone, as per their education and as per their aspiration, they should be befittingly rewarded. Darwala Saab. Yes, sir. I don't think that civil engineer, if indeed he is a civil engineer, we have to take Rahul Gandhi's word for it. Rahul Gandhi said he's a civil engineer. I would not say he's carrying bags of people on his head, which is okay, which is great. And as you said, at least he's not sitting at home and moping. Yeah. He's not saying, hey, listen, I don't have any job. So at least he's working as a porter. But I don't think he's going to be very happy with what you said or what I'm saying. But your own former MP, Dr. Subramaniam Swamy, he says, if you shift the base year for the growth rate of the GDP from what you have right now, which is 2020, to, let's say, 2016 or 2014. If you take the base year as 2014, then the Indian economic growth will be somewhere just about 1.5%, which is actually less than what it was during the time when Pandit Jawaharlal Nehru was the Prime Minister, which was 3.5%, which used to be called the Hindu rate of growth. He says that this is jugglery with figures that the government is doing, because this rate of growth is not really true. That's what he said. And he was your former MP. So, sir, I'll tell you one thing. Subramaniam Swamiji really is a remarkable human being. We take what he says with a pinch of salt.
only a pinch of salt. No, I thought it would be at least a bag full. No. Not at all, sir. I'll tell you why. Because I have facts to support what I'm going to tell you, sir. Yes. And Subramanian Swamiji, as we know, the whimsical nature, he may praise Modi in the evening and he may abuse Modi ji in the night. So we really do not take it very seriously. Like, let's not get into the nitty-gritties. Let me support it with my facts and figures. So the FDI in our country is at all-time high. The 9 years of this government that we have seen, our fixed FDI in this country has surpassed 950 million investment of foreign direct investments. Out of this, 532 crores has come from 162 countries. This, he is not mentioning about this, sir. And in 2022 was the all-time high, 83.5%. But the RBI figures say, the Reserve Bank of India figures, I've got them right here in front of me. This is a press release by the Reserve Bank of India, released in January this year. It says that the FDI has declined 38.4% year on year to $15.41 billion in the first 10 months of this financial year. It's declined by 38.4%. This is what the Reserve Bank of India says, sir. And this is quoted by Business Standard. Correct. Sir. But this, you may be talking of the last 9 months where we are... I am talking of 23-24. 23-24, the yes, last sir. Figure that I gave you, a rise of 83.5%. If there's a decrease, if there's a decline of say 15 or 16% as you're saying, we are still on the growth rate of 50% increase in foreign direct investment. And okay, sir, whatever it is, even if there is a decline, you should appreciate that this investment has come in 61 sectors in our country. And in the 61 sectors, sir, it has not only come in these 9 metropolitans like Bombay, Pune, Calcutta, Bangalore. It has come in 31 states and 2 union territories. Like, there has been a massive and a very uniform investment across the nation, let it be anywhere. And if you see the growth engine of India in the last 10 years has been the all-time high. The GDP, which we started in the first 3 years, was 1 trillion. In second quarter, it was 3 trillion. And now we have surpassed 4 trillion in our GDP. This, no one is going to mention about it, sir. But till what we tell you about the... Sir, where did you get that figure from, that the GDP has surpassed $4 trillion? Sir, the 5 trillion is what we are expecting. Now, my country, from the fragile 10, we have come in the top 5, sir. And how has this come? This has come with our 4 trillion economy, sir. This is what I'm trying to tell you over here, sir. Gee. And we need to appreciate. First, if you see the scatter, it has come very uniformly in this 10 years put together, sir. You know, Darwala Sahib, Priyanka Gandhi has been time again telling us that you talk about Hindutva, but ask the Congress, ask Priyanka Gandhi what we are doing for the E-section segments of the society. बोले वुमन के लिए हम जो कर नारी शक्ति वंदन अधिनियम मोदी साहब ने सिर्फ बिल लेके आए वो 10 साल के बाद इंप्लीमेंट होने वाला है बट वी प्रॉमिस दैट व्हेन वी कम टू पावर वी आर गोइंग टू इंप्लीमेंट इट इमीडिएटली दैट इज व्हाट प्रियंका गांधी सेड नाउ वी 50% ऑफ द वुमन 50% विच सेंट्रल जॉब्स है सेंट्रल गवर्नमेंट का जॉब्स है वी आर गोइंग टू रिजर्व 50% फॉर वुमन दैट इज व्हाट वी प्रॉमिस टू द वुमन और हमारी तरफ से नारी सशक्तिकरण की ओर से हम कदम उठा रहे हैं नारी सशक्ति मां लक्ष्मी योजना 1 लाख रुपया एक महिला को 8,500 रुपीज पर मंथ दिस इज रेवोल्यूशनरी प्रियंका गांधी सेज दिस इज रेवोल्यूशनरी इट हैज नेवर हैपेंड इन इंडिया एंड वी आर गोइंग टू डू इट दरवाजा साहब ये महिला सशक्तिकरण के बातें आप सिर्फ बातें करते हो बट कांग्रेस सेइंग दे आर गोइंग टू इंप्लीमेंट इट व्हाट यू थिंक अबाउट इज गोइंग टू बी इंप्लीमेंटेड आफ्टर 10 इयर्स दरवाजा साहब Sir, it is so unfortunate. I had written a small statement on this. This 1 lakh rupees direct transfer, the moment Congress comes to power, I have asked this government to explain to us this. I think it is the 23% population for the women who are below poverty line who will be getting this money, and the eldest woman of that family will be getting 1 lakh transferred in an account every year, regardless of whatever, how many ever the family members are. So where are they going to fund it from? Is our economy, the taxpayers like you and me who are paying tax, and the
जो हिसाब से हमारा विश्वास और भरोसा ये सरकार पे बढ़ा है, टैक्स पेयर्स आगे आकर बढ़ चढ़ के टैक्स भर रहे हैं। सर आप टैक्स पेयर्स का मनी ऐसा लेकर अगर आप ऐसा नहीं क्या जैसा रेवड़ी जैसा बांटने लगेंगे तो सर ये देश का क्या होने जा रहा है सर? दिस इज रियली वेरी Do you think so people are going to... Just hear me out. So where is my money going to go? No, just hear me out. What I am trying to say is, the first part is people have to believe the Congress. All right? Will they believe that the Congress will actually do it? That is one. Part two, I don't even know where these schemes come from. Let me tell you very frankly. Because, you know, doing it at a state level is different than doing it at a national level. They have promised it at a national level. Now, if you do it at a national level, which means you are looking at somewhere around 1 lakh crores a year or above that. Now, 23% of the women population. Where is the money going to come from? But do you think people are going to believe that, Darwala sir? So I'll tell you one thing: the height of desperation for Rahul Gandhi ji and the manifesto the Indie group has come up with. You can see, sir, if you see the 6-point program for the minority that they have come up with, it's like pushing them back into the Stone Age, into the black days. Like, you know, what they have said is really, really very funny as to freedom of whatever they need to do. Muslim personal law will be activated. And it's really very funny. What is Congress trying to do? Do you think the minority community is going to accept where we are going? Where all the Arab nations has discarded this draconian laws, Rahul Gandhi ji is trying to implement and saying that I am going to safeguard this. So Mr. Modi is right in saying that the Congress manifesto bears the stamp of the Muslim League. Correct. It is exactly the same page they have picked up and they have pasted on the 6-point program that they have done over here. They have not even considered the sentiments of a population, a larger population, who will be very, very disturbed when you say you have the freedom of right to eat what you want. They did not even consider, because उन्होंने ये defeat मान ली है कि हिंदू सनातन धर्म और non-Muslim population कांग्रेस को वोट नहीं देने वाला है. ये जो खेल है इनका, ये जो 23-28-30% का जो minority vote के ऊपर जो ये खेल करने जा रहे हैं, ये इतना डेंजर खेल है सर, ये देश को स्टोन एज और ब्लैक एज में डालेगा. इट इज हाई टाइम दिस पीपल खदेड़ के इनको हम लोग बाहर निकालते और इंडिया को 2047 जो मोदी जी का सपना है, विकसित भारत वेयर द इंटरनेशनल ओपिनियन अबाउट माय कंट्री इज एट द हाईएस्ट, वी टेक देम एंड वी गिव द कंट्री इनटू सेफ हैंड, नॉट इनटू डिस्ट्रक्टिव पीपल लाइक राहुल गांधी एंड कांग्रेस. आई एम रियली राहुल गांधी इज ऑलरेडी कंप्लेनिंग, ही सेज राजा की आत्मा ईवीएम में है, राजा की आत्मा ईवीएम में है. वीवीपैट का जो सुझाव था कांग्रेस ने दिया था कि दैट वीवीपैट इमीडिएटली आफ्टर द प्रेसिंग द बटन द रिसीट शुड बी गिवन टू द वोटर एंड द वोटर विल गो इन पुट इन सेपरेट बॉक्स एंड दैट पर्टिकुलर सेपरेट बॉक्स हैज टू बी 100% काउंटेड, दैट विल ब्रिंग मोर ट्रांसपेरेंसी इन द इलेक्टोरल प्रोसेस. राहुल गांधी जी का आरोप है अब भी कि राजा की आत्मा ईवीएम में है. द चार्ज इज सीरियस दरवाला साहब. सर द सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, द मोस्ट प्रेस्टीजियस अनबायस्ड अथॉरिटी इन दिस कंट्री, हैज सेड दैट लॉट ऑफ हार्ड वर्क एंड लॉट ऑफ माइंड हैज बीन अप्लाइड इनटू ईवीएम. वी शुड नॉट टैम्पर, डू नॉट चेंज द प्रोसेस ऑफ ईवीएम. सर ईवीएम के बारे में मैं एक बात पूछता हूँ आपको. आप ऑलरेडी ईवीएम को जब दोष देना शुरू करते हो तो समझ लेना चाहिए कि आपकी हार नक्की है और पक्की है. राजस्थान में आपने सत्ता लाई थी सर, आपने कर्नाटका में सत्ता लाई थी, आपने जीते ईवीएम पे. आप वी कांट हियर मिस्टर दरवाला एट ऑल. कैन समबडी डू समथिंग प्लीज, कैन समबडी डू समथिंग अबाउट इट. दरवाला साहब वी कांट हियर यू. सो प्रदीप जी, So, Pradeep ji, the fact remains that as far as the BJP is concerned, it is not as if the BJP is very unfair in criticizing the Congress manifesto. If they have promised return to the entire personal law of
of the Muslims depends on which personal law. Which one? There are about four or five schools of thought in Islam. So which one? So is the Congress proposing that Sharia law would be applied to Muslims in India? Is that what they're saying? That is one fear, and the other is Article 370. Jee. The Congress is not openly talking about it, but unke ghatak dal hai. India Alliance ke ghatak dal, many of them are very vocal that abrogation is going to be cancelled and we are going to reinforce Article 370. They can't. This is, they can't. This is, no, we know they can't, but itne openly is prakar se kehna. Now that is when what we talk, you know, playing around with the democratic fiber of the Constitution. Now, if the majority in the parliament has done something that was needed for the country, and then if some ghatak dal openly in a democratic system says that we are going to bring the old system back, now that is a threat that we talk about. Yes, you talk absolutely. About BJP's threat where you're saying that you want to change the constitution. What are you doing? And what is the Congress doing? If it's your alliance partner, you have to take a stand. That's right. Whether it's going to happen or not. You still want Article 370 on? Yes. It is what you want? No, these are the fundamental questions that you need to answer. You only say the dumb samvidhan. Sonia Gandhi ji, samvidhan aap badalne wale ho, bada shadyantra chal raha hai. Magar yahan khuleam shadyantra chal raha hai. लेकिन प्रदीप जी, सबसे ज्यादा संविधान में बदलाव तो कांग्रेस लेके आई है ना? यस, 108 के करीब अमेंडमेंट जो है वो कांग्रेस लेकर के आई है. तो मतलब हाउ कैन यू ब्लेम द बीजेपी फॉर दैट? नो, एंड देयर इज, आई एम सो सॉरी फॉर ब्रिंगिंग दिस अप, देयर इज अ बिट ऑफ अ कंफ्यूजन हियर. वी हैव गॉट वन पार्ट व्हिच सेज इंडिया इज अ 3.97 ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी, एंड फोर्ब्स सेज दैट वी हैव क्रॉस्ड 4 ट्रिलियन, सो वी आर एट 4.12 ट्रिलियन डॉलर्स. सो यू बिलीव इट ऑलरेडी. सो यू कैन ऑलवेज बिलीव हूएवर यू वांट टू बिलीव. यस, एग्जैक्टली सर. सो जस्ट अ मैटर ऑफ अ कपल ऑफ बिलियन डॉलर्स हियर देयर और एनीवेयर. एंड बट वन थिंग इज फॉर श्योर दैट बाय ऑगस्ट सितंबर इंडिया विल बी द फोर्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी. सर, इसमें कोई दो राय नहीं. आज प्राइम मिनिस्टर जिस प्रकार से कह रहे थे कि वी, As I am talking to you, we are exporting the BrahMos missiles and it's going to Philippines. Yes, now, it is. What a statement that is. We are exporting weapons. We are exporting the high-tech missile systems. We are doing this, and we never thought of this earlier. And it's happening now. So if it begins with Philippines, it's going to be spread across. Begun. It's already begun. In fact, the first lot is already gone there. Philippines, Vietnam, and I think there is one Latin American country. Exactly, sir. Who's already a buyer for our BrahMos missile. Yes. So which is fantastic. We are exporting. And by the way, the Russians absolutely want an import date, because this was developed in collaboration with the Russians. Yes, sir. But the Russian manufacturing facility seems to have gone kaput. Because do remember, what is BrahMos? BrahMos is named after two rivers, the Brahmaputra and the Moskva. Yes. The Moskva is the river which flows in Moscow. Exactly. And you know what the Brahmaputra is. Bilkul, bilkul. So, therefore, BrahMos missile. Yes. Now, the Russians want the BrahMos missiles made in India, and which is great. With the war scene across the world, I think yes. BrahMos missile is going to be in a huge, huge, huge demand. And, and by the way, the Ukrainians want it. And the Russians want it. Russians want it. The probably Iran will require it. But very unfortunately, we can't give it to the Ukrainians, because it was developed with the help of the Russians. Exactly. So we'll have to sell it to the Russians. So we'll have to sell it to the Russians. I think we'll have to let Mr. Darwala go. Mr. Darwala, thank you very much. All the very best to you. Let's go straight because. To Mr. Dhananjay Junarkar of the Congress Party. Dhananjay Junarkar sahab, namaskar. Namaskar sir, namaskar. अरे बड़े दिनों के बाद आए आप आते नहीं हो आजकल, मुझे लग रहा बहुत बिजी हो गए. नहीं तो थोड़ा मेरा काम ऐसा है कि शाम को घर पे आने को लेट होता है, तो टाइम मैच नहीं हो रहा, इसके लिए प्रॉब्लम हो रहा है सर. जी धनंजय जुनकर साहब, तो आज पहला फेज तो खत्म हो गया सर. बिल्कुल सर, बिल्कुल. पहला फेज तो खत्म हो गया. सुनने में यह आया है कि वेस्टर्न यूपी में और तमिलनाडु में काफी अच्छी परफॉर्मेंस रही आप लोगों की, ऐसा कुछ है, कुछ सुनने में आया कुछ ऐसा आपको? हाँ बिल्कुल सर, बिल्कुल. तो क्या नतीजा देख रहे हैं सर आप ये पहले फेज का? सर अभी जितने लोगों से बात हुई है, तो एक ही लाइन में आपको मैं समझाता हूँ कि प्रथम ग्रासे मक्षिका पातः, संस्कृत का लाइन है ये, प्रथम ग्रासे मक्षिका पातः, मतलब खाना खाने बैठे और पहला निवाला आपने मुंह में डाला, वो पहला ग्रास जो था उसी में मक्खी आ गए, आपको खाना छोड़ने का टाइम आ गया. तो ये भारतीय जनता पार्टी का छोड़ा सर, आपने छोड़ा है कि बीजेपी ने? नहीं, अभी वही आप देखो, कम से कम
50 से 55 के बीच में इंडिया आघाड़ी को वोट मिलेगा, इस प्रकार की चर्चा है, और बीजेपी 42 से 47, 48 के बीच में कोई आंकड़ा लेके आएगी, इस प्रकार की धारणा और इस प्रकार की न्यूज है सर। मगर मोदी जी का कहना है, जुनरकर साहब देखो मोदी जी ने किस प्रकार से 10 साल में इस पूरे देश को ट्रांसफॉर्म कर दिया। जी बिल्कुल। उन्होंने कहा कि जो हमारे बगल के आतंक के सप्लायर थे, आतंक के जो सप्लायर थे, वो आटे का सप्लाई उनको नहीं मिल रहा है, वो कटोरा लेकर पूरे दुनिया घूम रहे हैं आटा सप्लाई के लिए। ये मोदी जी के नीतियों का एक प्रभाव है। उन्होंने कहा कि देखो हम, जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, मोदी जी का कहना है आज कि हमारा एक्सपोर्ट ब्रह्मोस मिसाइल फिलीपींस जा रहा है। दिस इज मोदीज इंडिया, दिस इज मोदीज गारंटी। किस प्रकार राष्ट्र सुरक्षा और इंटरनेशनल अफेयर्स में हम ब्रह्मोस मिसाइल फिलीपींस को सप्लाई कर रहे हैं और पूरे कंसाइनमेंट अभी इस तरफ जा रहा है। तो अलग अलग राष्ट्र सुरक्षा, राष्ट्रवाद, ये चीजों पर मोदी की गारंटी, मोदी की स्टैम्प अनबीटेबल है। कैसे दैट इज द ग्रेटेस्ट, आप बोलते जो बोलते हैं ना, द ग्रेटेस्ट मेजर ऑफ हाउ द कंट्री इज डूइंग एंड बीजेपी किस स्टेज पर लेके आए इस कंट्री को, मोदी जी का जिस प्रकार से कहना, आप इसको कैसे देखते हो? इट्स गोइंग टू बी अ ग्रेट इंपॉर्टेंट फैक्टर जोरकर साहब। सर ऐसा है कि मोदी जी के जो विचार हो रहे हैं, वो जो भी विचार है वो उनके गुजरात में भी काम नहीं आ रहे, तो उनके विचार को आप जो गारंटी बोल रहे देश में, वो सुपर डुपर फ्लॉप गारंटी है। भारतीय जनता पार्टी एक समूह नेतृत्व के हिसाब से पहचानी जाती थी, ये मोदी जी आने के पहले का जो उनका हीरा है, जब तक वाजपेयी साहब थे, जब तक अडवाणी जी थे, जब तक उनका एक अलग प्रकार का हीरा था। अभी आप देख रहे हैं कि मोदी की गारंटी, मतलब पार्टी की कोई इज्जत नहीं है, पार्टी का कोई काम नहीं है, पार्टी का कुछ नामो निशान नहीं है, मोदी जी ही पार्टी है या तो मोदी जी पार्टी के ऊपर है। और आप आज की तारीख में वापस से सब लोग को दिमाग में हैमरिंग करेंगे कि मोदी जी की गारंटी, तो मोदी जी ने इसके पहले जो गारंटी दी थी उसमें से कितनी गारंटी सबको मिली और फायदा हुआ है? अगर एक मिनट में आपको मैं गिना दूं तो आपको लगेगा कि नई गारंटी लेके नया प्रोडक्ट वाले को अपने को खड़ा ही नहीं रखना है, ऐसी धारणा मतदाताओं ने की है। सर आप पेट्रोल का भाव देखो, 2014 में 71 रुपीज था, जबकि 113 रुपए बैरल प्रति बैरल डॉलर के हिसाब से वो खरीदा रहा जा रहा था। उसके बाद आज 2024 में पेट्रोल 106 रुपया हो गया और इसका परचेसिंग जो बैरल का परचेसिंग है वो 83 तक गया, तो फिर उसके बावजूद किसी भी उपभोक्ता को उसका फायदा ये लोग ने कराया नहीं। सर गैस 2014 में 410 रुपया था, मोदी जी आते ही ये अभी आज की तारीख में 1160, 4 गुना महंगा हो गया। नौकरी 2014 में उन्होंने कहा था कि हर साल 2 करोड़ नौकरियां हम देंगे, रोजगार देंगे, लेकिन अगर वो कैलकुलेशन करें तो आज कितने रोजगार मिलने चाहिए थे आप खुद सर्च कर सकते हैं। आज पूरे देश में 83% पढ़े लिखे युवक बेरोजगार है। आर्मी के अंदर की भी नौकरियां इन्होंने खत्म कर डाली। आर्मी में जो देश के लिए मरने को जाता है उसको अग्निवीर जैसे एक बोगस और थर्ड क्लास, ये इन्होंने एक स्कीम लाई जिसमें 4 साल काम करके आपको 5वें साल में रिटायर होना है। तो वहां के जो लोग सालों साल मेहनत करते हैं, सपना देखते हैं आर्मी में जाने का, वहां सेटल होने का, उन लोग के सपनों पे भी आपने बुलडोजर घुमा दिया है। बाद में नोटबंदी और काला धन, इसके बारे में भी उन्होंने गारंटी दी थी कि नोटबंदी करने से ये होगा, आतंकवाद खत्म हो जाएगा, सब कुछ होता, कुछ उसका फायदा हुआ नहीं। नोटबंदी में खाली उद्योगपति लोगों के फायदे हुए हैं, ऐसी खुल्लम खुल्ला चर्चा मार्केट में है। काला धन लाने की बात थी सर, काला धन तो छोड़ दो, इन्होंने अपना काला धन एसबीआई में इन्होंने सबको छुपाया इलेक्ट्रोल बॉन्ड के नाम से। सबसे बड़ा घोटाला आपको आज की तारीख में देश में अगर कोई घोटाला है तो ये इलेक्ट्रोल बॉन्ड का है। और अभी आपने वापस एक बार बोला कि महिलाओं के लिए सुरक्षा की बहुत बड़ी बात हो गई। सर 500 से 1000 महिलाओं को नग्न करके उनकी परेड मणिपुर में हुई, आज तक वो सीएम के लिए मोदी जी ने कोई बात नहीं कही, सीएम को वहां से निकाला नहीं, कोई कार्रवाई नहीं की, और जिन्होंने ये ऐसी गंदी हरकत की उनके खिलाफ भी कोई बड़ा काम हुआ है तो, ऐसा देखने को मिला नहीं। तो फिर मणिपुर में तो वोट बीजेपी के खिलाफ पड़ना चाहिए, आज तो मणिपुर में भी वोटिंग हुई है। नहीं, मैं वही आपको समझा रहा हूँ सर कि इनका जो इनका सपना था, जो इनको मिलना चाहिए था ऐसा लग रहा था, तो वो वहां नहीं मिल रहा है। और सर हमारे पास गवाने के लिए कुछ है ही नहीं, अगर हम तो काम कर रहे हैं, हमको मिलना ही मिलना है, हमारे पास जाने के लिए कुछ नहीं है आज की तारीख में, तो जाना उनका ही है। जो अग्निवीर स्कीम की आपने बात करी, उसका गुस्सा तो बहुत ज्यादा उत्तराखंड में होना चाहिए, आज तो उत्तराखंड में भी चुनाव थे, वहां तो कैचमेंट एरिया है फौज के लिए, वहां तो बहुत फौजी जाते हैं, तो उनके दिमाग में तो बहुत गुस्सा होना चाहिए कि ये क्या है। तो आपकी तो परफॉर्मेंस बहुत अच्छी होनी चाहिए वहां पे।
सर रिजल्ट रिजल्ट आने दीजिए, मोदी मीडिया, मोदी का और गोदी मीडिया जो है वो सपने अलग अलग दिखा के एक वातावरण निर्मित कर रहा है, हमें पेशेंस रखना पड़ेगा सर पक्का रिजल्ट अपने हाथ में आने तक। जुनरकर साहब, बीजेपी का टैगलाइन है जो राम को लाए हम उनको लाएंगे, जो राम को लाए हम उनको लाएंगे। आपने मोदी जी का कहना है कांग्रेस ने हमेशा राम का विरोध किया, आप कोर्ट में भी गए थे उसका विरोध करने के लिए, आपने भगवान राम को टेंट में रखा, टेंट में रखा, और जब आपके सब बड़े बड़े नेताओं के बंगले बड़े बड़े बंगले थे, भगवान राम को आपने टेंट में रखा। ये मोदी जी है जो सूर्य तिलक जिस प्रकार से दो दिन पहले रामनवमी के दिन उन्होंने 500 साल के बाद ये हासिल हुआ, ये पूरे हासिल हुआ ये मोदी जी के काल में। तो आपको मोदी जी ने दिखाया कि आप राम के खिलाफ हो, जुनरकर साहब यू आर अगेंस्ट राम, यू आर अगेंस्ट लॉर्ड राम, आपने लॉर्ड राम को टेंट में रखा। जुनरकर साहब, सर मोदी जी और मोदी सरकार ने गरीब के मरने वाले गरीब का जो कफन है उसके ऊपर भी टैक्स और जीएसटी लाने वाले ये लोग हैं, इनके इनके बातों पे भरोसा करने की अपने जरूरत नहीं है। दूसरी बात, वो राम को लाए हैं, मतलब अभी तो ये आगे का सेंटेंस इसका ऐसा होगा कि ये 33 करोड़ जो भगवान है, कोटि कोटि भगवान अपन बोलते हैं, वो सब मोदी जी के भाजपा के नीचे नीचे अलग अलग श्रेणियों में अलग अलग क्लासेस में भगवान को डिवाइड करके वहां रखा हुआ है। तो मोदी जी कर रहे हैं, मैंने आपको एक बार ऐसे पहले भी बोला था कि ये पृथ्वी जो थी पहले स्क्वायर थी, नरेंद्र मोदी जी आए और उन्होंने मार मार के पृथ्वी को गोल किया। मोदी जी के कार्यकाल में बैल भी दूध देना चालू कर दिया है। सब जितनी भी ऐसी चीजें हैं सबको हम लोग मानेंगे और मानना पड़ेगा, नहीं तो ये लोग एड के ऊपर और लाखों रुपया खर्चा करके हमको दिखाएंगे कि देखो ये मोदी जी ने किया करके, मोदी जी ने किया। दूसरी बात, आपने बोला कि कांग्रेस को राम का तकलीफ है वगैरह वगैरह, आपने अभी बोला, तो राम जी का कांग्रेस का हर कार्यक्रम महात्मा गांधी जी के बताए हुए रास्ते पे राम का भजन करके ही हमने हमेशा शुरुआत की है। कांग्रेस जब भी प्रभु राम का कोई भी तस्वीर दिखाती है या फोटो दिखाती है तो हमेशा उसके साथ राम, प्रभु राम, सीतामई, भरत, लक्ष्मण और बजरंगबली, ये पूरे ग्रुप में हम लोग दिखाते हैं, क्योंकि कुटुंब वत्सल एक फैमिली को हम दिखाते हैं। भारतीय जनता पार्टी राम का एक अकेला राम दिखाते हैं, उसपे वो भी घोषणा भी जय श्री राम देते हैं, उसके साथ वो एग्रेशन दिखाते हैं और उसके साथ साथ वो धनुष वगैरह लेके कंटिन्यूअसली वॉर करने की पोजीशन में है, इस प्रकार से दिखाते हैं। तो ये सब चीजें ऐसी है सर कि उनको बोलने का कोई अधिकार नहीं। और राम राम का मंदिर बनाना और राम राज्य बनाना, ये दोनों अलग अलग चीजें हैं। राम राज्य से बीजेपी का कोई लेना देना नहीं है और प्रभु रामचंद्र के मंदिर से उतना ही लेना देना है, क्योंकि उनको चंदा खाना था, चंदे में चोरी करनी थी। प्रचार में आपको आधा मंदिर आधा पूरा हुआ नहीं, तो हिंदू संस्कृति में आधा मंदिर जब तक पूरा हुआ नहीं आपने उसका उद्घाटन कर दिया, क्योंकि आपको लोकसभा की इलेक्शन में चुनाव में लोगों तक ये मुद्दा लेके जाना था। सर इतने मुद्दे हैं, लोग इंतजार कर रहे हैं। आज तो पहला चरण खत्म हो गया सर, आगे आगे जाएंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि इन लोग को मुंह छुपाने को भी जगह मिलने वाली नहीं है। सिर्फ राम का नहीं है, आज मोदी जी यूपी में थे, मोदी जी यूपी में थे तो बोला अखिलेश यादव जी का भी उन्होंने कहा, बोले यदुवंशी, आप यदुवंशी अपने आप को बताते हो, यदुवंशी बताते हो, मगर श्री कृष्ण नगरी द्वारका में जो अपमान किया जब मैं पूजा कर रहा था, यानी कांग्रेस आपने उनका अपमान किया जो द्वारका में पूजा कर रहा था, तो यदुवंशी रहकर जो कृष्ण भगवान के अपमान करने वाले हैं उनके साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं, ये कृष्ण भगवान का अपमान है। ये मोदी जी ने आज जाहिर तौर पर वहां पर कहा कि यदुवंशी होने के बावजूद अखिलेश यादव का ये जो डिसीजन है कांग्रेस के साथ देना, जो कृष्ण भगवान का अपमान करते हैं वो ठीक नहीं है। फिर राम और कृष्ण ये है मुद्दा है। जुनरकर साहब, सर आप देखिए, एक 10 साल कंटिन्यूअसली पीएम रहने वाला व्यक्ति और 3-3 बार मुख्यमंत्री कंटिन्यूअसली रहने वाला व्यक्ति, उसका उसको सामने अपोजिशन पे अटैक करने के लिए वापस धर्म का लेना पड़ रहा है, धर्म के कारण से ही बात करनी पड़ रही है। उनकी जी खुद की जो पहले की गारंटियां थी और पहले गुजरात का मॉडल था वो कहाँ है सब, वो मॉडल कहाँ है, मॉडल करने वाले लोग कहाँ है। मोदी जी तो खुद ही अलग प्रकार की मॉडलिंग करते रहते और अलग प्रकार से आपका हर जगह अपना एक धर्म के बारे में बात करते हैं, हिंदू मुस्लिम की बात करते हैं, पाकिस्तान में घर पे घुसने की मारने की बात करते हैं, चाइना ने इतना जमीन ले लिया, अरुणाचल प्रदेश में तो 150-200 गांव के नाम तक उन्होंने वहां बदली कर दिए, आज तक वो लोग बोल रहे हैं
मोदी सरकार की न कोई आया था न कोई घुसा था, इस प्रकार से क्लीन चिट बार बार दे रहे। तो ये तो देखो आपको यहाँ ऐसा लग रहा है कि पूरा देश मोदी मीडिया के ऊपर से ही चल रहा है और ज्ञान ग्रहण कर रहा है, तो जो व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के लोग हैं उनको ये मोदी जी का सब ड्रामा समझ में आएगा, लेकिन विपक्ष पूरी दुनिया में हम चार जगह और भी सर्च करके देखते हैं कि क्या हो रहा है, तो उसको आपको मालूम पड़ेगा कि कितना कितनी गंदी हरकतें हो रही है। जनतंत्र को सर खत्म करते जा रहे ये लोग, और श्रद्धांजलि भावभीनी श्रद्धांजलि देने का टाइम 2024 में अगर वापस गलती से लोग आए तो अगला इलेक्शन में कोई आपको दिखेगा नहीं सर। अगला इलेक्शन नहीं होगा, मतलब नहीं होगा आपके मुताबिक अगला इलेक्शन नहीं होगा, लेकिन मोदी जी तो कहते हैं कि अगर अंबेडकर साहब भी आ जाएं, बाबा साहब अंबेडकर भी आ जाएं, वो भी अभी संविधान को नहीं बदल सकते, उन्होंने तो ऐसा कहा है। सर 400 सीट की आपको जरूरत क्या है, 400 सीट की आपको जरूरत क्या है, आपको कि 400 सीट लाने के बाद क्या आप करने हैं, आप आपके पास 272 के ऊपर था कुल मेजोरिटी है की पार्टी की सर, क्योंकि तो क्योंकि राहुल गांधी जी की राजीव गांधी जी की 419 आई थी, तो मोदी जी उनका रिकॉर्ड तोड़ना चाहते हैं। नहीं, वो 419 जो आई थी हमारी, जो भी आई थी 419, वो किसी को धोखा देके तकलीफ में दंगे करा के महिलाओं को बेइज्जती करा के किसानों के रास्ते में दंगे करा के, मुझे बोल रहे हैं आप ये 1984 में 1984 में 31 अक्टूबर से लेके 4 नवंबर तक जो सिखों का नरसंहार आप लोगों ने कराया, ऐसी हरकत किसी भी सरकार ने कभी नहीं की है और आज तक लोगों को सजा नहीं हुई है। तो कृपा करके कांग्रेस में होते हुए आप ये तो ना बोलें कि आपने कभी दंगा नहीं कराया, मेरा मुंह मत खुलवाइए सर, 1980 से लेकर के आज तक 15 दंगे याद करवा दूंगा जो कांग्रेस ने करवाए, प्लीज बोलिए सर। अब आप बोलिए। 10 साल से हम लोग सत्ता के बाहर है जी, 10 साल से हम लोग सत्ता के बाहर है, अगर जो दोषी है, जो लोग दोषी है, आपके पास ईडी सीबीआई हर प्रकार की चीज है, आप लोग प्रॉपर उसको फास्ट ट्रैक पे लेके जाइए, जो आपको लगता है जो उसके पीड़ित है उनको न्याय दीजिए, जिसको जेल में डालना है आप केसेस चलाइए ना, गए 10 साल में इनको क्या टाइम नहीं मिला, खाली इतना टाइम मिल रहा है। उन्होंने काफी चलाए हैं, जगदीश टाइटल वगैरह के खिलाफ चल रहा है, कमलनाथ जी के खिलाफ भी चल रहा है, जबकि कमलनाथ जी का कुछ दूर दूर तक कुछ लेना देना नहीं है ऐसा मैं मानता हूँ, लेकिन फिर भी सर फास्ट ट्रैक का वो सिस्टम नहीं है, मैं फास्ट ट्रैक में समझता हूँ, मैं खुद एक एडवोकेट हूँ, ये कोई केस सर फास्ट ट्रैक पे नहीं है, इनको इनको कुछ करना नहीं है, इनको आदमी को खाली ये मुद्दा गर्म रखना है और इलेक्शन में आपको दिखाना है कि और दो चार जगह से न्यूज लाके फिर वातावरण गर्म करके बाद में फिर ठंडा करना है। अगर इनकी इतनी शक्ति है सर और इतने पवित्र है और पार्टी भी डिफरेंस है, तो ये ईडी सीबीआई को लेके इनकम टैक्स को लेके आप पार्टी क्यों बढ़ा रहे हो, आपका क्या ग्रास रूट पे आपका कोई कार्यकर्ता नहीं है क्या, क्या आरएसएस आपको मदद नहीं कर रही है क्या, क्या आपके अलग अलग जो डिपार्टमेंट है विभाग है उसमें आपका कुछ चलता नहीं, आपका कोई सुनता नहीं है क्या, मोदी जी की बातों को कोई सुनता नहीं है क्या, मतलब मोदी जी का गुजरात मॉडल से लेके हर चीज गलत है, लोग आपके पास नहीं आना चाहते, तो ऐसे समय पे आप रात को आरोप करते सुबह पार्टी में ले लेते हैं, तो ये ऐसे कितने नाम हम आपको गिना सकते हैं, पर ये नाम गिना के भी हम थक गए, लेकिन ऐसे लोगों को लेने का आप लोग ने छोड़ा नहीं भारतीय जनता पार्टी ने, तो ऐसे समय पे आप वापस सत्ता से बाहर जो ऑलरेडी है उसको आप दोषी ठहरा के आप क्या क्या फायदा मिलेगा आपको, हम तो हमारे सत्ता कहीं दूर तो तक नहीं। जुनारकर साहब, दूसरा एक है नेशनल सिक्योरिटी, एक्सटर्नल अफेयर्स मिस्टर जयशंकर जी ने कहा कि मोदी जी आने के बाद रिएक्शन टू टेरर जो है, टेरर के खिलाफ रिएक्ट करना इस देश ने देखा किस प्रकार से होता है, 26/11 में आपने देश को मोटिवेट नहीं किया, जो रिटेलिएशन था वो नहीं हुआ, जयशंकर जी का कहना है कि आपका वो विश्वास था कि अटैकिंग पाकिस्तान वॉज मोर कॉस्टली अफेयर देन रिफ्रेनिंग फ्रॉम अटैक, बट मोदी जी हैज चेंज द कॉन्सेप्ट, मोदी जी इज एग्रेसिव, मोदी जी राजनाथ सिंह जी बोल रहे हैं विल चेज द टेररिस्ट अक्रॉस द कंट्री एंड किल हिम देयर, ये एग्रेशन है, बालाकोट स्ट्राइक, सर्जिकल स्ट्राइक, तो राष्ट्र सुरक्षा में आपको बहुत देश को कन्विंस करना पड़ेगा, वैसा जयशंकर जी का कहना है। डोंट फॉरगेट द अननोन मैन, यस बार बार, यस यस जी बोलिए सर, जनों के साथ यू नीड टू कन्विंस द पीपल ऑन नेशनल सिक्योरिटी। सर जो बिल्कुल हम लोग हमारी मेहनत करेंगे, करते भी है, पर आप ये देखिए जब तक अगर आपने आंखें बंद ही कर ली है और आपको अगर उठना ही नहीं है, सुबह हो गई है आपको फिर भी आंखें नहीं खोलना है, तो हम जबरदस्ती हमारी उंगलियों से आपकी आंख नहीं खोल सकते,
क्योंकि आपको आपकी खुद की इच्छा नहीं कि मैं आंखें खोल के देखूं क्या हो रहा है। सर हमारा दोष इतना ही है कि हमने अगर काम किया है तो हमने ऐड नहीं की, हमने जो भी काम किया, अगर आप इस प्रकार से अगर आरोप करेंगे तो ये एज अ पॉलिटिकल पार्टी का आरोप तो हम सहन कर लेंगे, हमको आप गाली दो हमको चलेगा, लेकिन आर्मी ने क्या काम किया था उसकी एडबाजी हमने की नहीं, और आर्मी के जो शहीद हो गए उनके फोटो लगा के वोट मांगने का धंधे कांग्रेस ने कभी किए नहीं जो इन लोगों ने किए। और जयशंकर जी तो अभी ऑलरेडी पूरा भारतीय जनता पार्टी के अंदर ही जा चुके हैं, उनके कमेंट्स भी आप देखो तो उसको तो एक बीजेपी का कोई वार्ड अध्यक्ष हो, ब्लॉक अध्यक्ष, कोई बड़ा पदाधिकारी जो बात करता है उसी प्रकार से वो भारतीय जनता पार्टी के माध्यम से बात करते हैं, उनके उनको वो सीरियस लेने की जरूरत नहीं है। आप तो दूसरी बात, पुलवामा में जो 400 किलो आरडीएक्स आया वो आज तक इनको मिला गया, 400 सीटें चाहिए, 400 सीटें आएगी, उसका इनके पास कॉन्फ्रेंस है और आंकड़ा है। पुलवामा में 400 किलो आरडीएक्स कहां से आया, आज तक मोदी जी की बात करने की हिम्मत नहीं है, क्यों बात नहीं कर पाते? 400 किलो का आंकड़ा आया कहां से, मुझे तो ये समझ में नहीं आ रहा। अगर 400 किलो आरडीएक्स होता तो पूरा पुलवामा फट चुका होता सर। अगर 40 किलो आरडीएक्स भी होता, मुझे लग रहा 4 किलो था शायद सर, बिकॉज आरडीएक्स इज अ वेरी हाईली एक्सप्लोसिव मटीरियल, इट कैन डिस्ट्रॉय जस्ट अबाउट एनीथिंग, सो आई डोंट थिंक इट वाज 400 किलोस। एनीवे दैट्स अ सेपरेट इशू। जी नहीं, जो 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 न्यूज में दिखाया गया, लोगों को सुनाया गया, वही मैं अपने आंकड़े आपको बता रहा हूँ। और मैं ये बोलता हूँ कि सर 4 ग्राम भी क्यों आया, 4 किलो वो छोड़ दो, 4 किलो भी 40 किलो भी छोड़ दो, 4 ग्राम भी क्यों आया? और आप लोगों ने जब उन्होंने एयरलिफ्ट बोला था सर, एयरलिफ्ट बोला था कि इनको एयरलिफ्टिंग करके जाने दो, इसमें कोई दो राय नहीं, करेक्ट। तो सर आप उसके बावजूद आर्मी को चला के आप भेजना, मतलब बाय रोड आप भेजना चाहते हो, ये कौन सी प्रकार की सिक्योरिटी है सर? जी दुरुस्त बात, इसमें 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 कोई दो राय नहीं है। लेकिन अभी जहां तक कांग्रेस का प्रश्न है, और जैसे बीजेपी का अटैक हो रहा है आप पर, और ये 7 फेज में है कांग्रेस इलेक्शन जो है, अभी 6 फेज और हैं, लिहाजा आपके ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेवारी भी बनती है और आपके ऊपर बहुत बड़ा अटैक भी होने वाला है। आपको मालूम है भारतीय जनता पार्टी कोई भी मौका अब नहीं छोड़ेगी आप पर हमला करने का, और 6 फेज और पड़े हैं इलेक्शन के सर, क्या करेंगे अभी आप धनंजय जुनलकर साहब? मेरा जो दुख है वो आपने खुद ने बता दिया कि एक विपक्ष इंडिया आघाड़ी के लोगों को क्या तकलीफें दी जा रही है, किस प्रकार से आपका आपको आपका खाना पीना बंद कैसे हो जाए, आपका आपको कैसे आईसीयू में ढकेला जाए, वो आपके पीछे ये लोग कर रहे हैं। हम इनसे भी डेंजरस लोग थे, ब्रिटिश जब सरकार थी ना, इनसे भी खतरनाक लोग सत्ता में थे, पावर में थे, हम लोग उनको नहीं डरे, हमारी वो पीढ़ी है, हमारा वो विचार है। उस वक्त आपके पास महात्मा गांधी थे, सरदार पटेल थे, मौलाना आजाद थे, पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, रफी अहमद किडवाई साहब थे, ये सब लोग थे, आसिफ अली थे, ये सब लोग थे आपके पास ना, आज आपके पास कौन है? सर अभी इनके विचार हमारे पास है, ये कलयुग चल रहा है, वो सतयुग था, इस प्रकार की मैं आपको बता सकता हूँ कि वो सतयुग था, ऐसे ऐसे आदमी जैसे डायमंड जैसे इनका विचार, उनका पहरा, उनका रहना सादा, और ऊपर से और नेताजी सुभाष चंद्र बोस को नहीं भूलना चाहिए, वो भी थे, कभी नहीं भूलना चाहिए, कभी नहीं भूलना चाहिए। तो मेरा ये कहना है आज कौन है उनके बराबर का भी कौन है सर, आप मुझे बताइए ना। कांग्रेस को आज की तारीख में गांधी जी की जरूरत है दोबारा, गांधी जी के कर कमलों के ऊपर, गांधी जी के कदमों के ऊपर चलने की दोबारा जरूरत है कांग्रेस को। क्या कांग्रेस अभी गांधी जी के बताए हुए मार्ग पे चल रही है क्या, पूछ रहा हूँ आपसे धनंजय जुनाकर। बिल्कुल बिल्कुल सर, बिल्कुल 200% हम लोग गांधी जी के मार्गों पे चल रहे हैं। आज की तारीख में राहुल गांधी जी के साथ की जो एक पीढ़ी होगी अलग अलग पार्टियों में, उन लोग का विचार देखिए, उनकी भाषा शैली देखिए, और आदरणीय राहुल गांधी जी की आप देखिए किस प्रकार से पूरा देश का भ्रमण कर रहे हैं, किस प्रकार से बच्चों से लेके बूढ़ों तक सबको समझ रहे हैं, उद्योगपतियों से लेके कारागिर से लेके छोटे से छोटा व्यापारी, रास्ते पे काम करने वाला, फेरी वाला, उनको तक वो डायरेक्ट मिल रहे, मजदूरों को मिल रहे, किसानों को किसान के खेती में जाके मिल रहे। सर ये सब चीजें आपको बिल्कुल आपको ज्ञान बढ़ाएगी, आपको आपका विद्वत्ता में बहुत और प्रोग्रेस होगी, और इतना घूमने के बाद सर एक आदमी में प्रचंड विश्वास और देश के प्रति देश में क्या हो रहा है उसकी पूरी जानकारी होती है। वो लेवल का एक भी आदमी आप मुझे भारतीय जनता पार्टी में दिखा दीजिए, इनके पास इतने पैसे है, इतना सब कुछ है, ताकत है, महाशक्ति है, लोग इनका हर आदमी के पीछे ईडी सीबीआई है, महाशक्ति बन के लोग खड़े हैं,
तो आप एक आदमी इनके यहां से मुझे दिखा दीजिए कि वो आज है। हम लोग तो अपनी फाइट कर रहे हैं सर, जो होगा हार होगी जीत होगी हमको मालूम नहीं, लेकिन हम ये जनतंत्र बचाने के लिए जो हो सकता है वो पूरी ताकत से हम करने वाले सर। जनरल साहब, इंटरनल सिक्योरिटी, इंटरनल सिक्योरिटी इज अ बिग इशू। अमित शाह जी का कहना है कि कांग्रेस वॉज नॉट ओनली सॉफ्ट ऑन टेरर बट यू आर सॉफ्ट ऑन रेड टेरर। रेड टेरर पे भी आप सॉफ्ट थे। वो पूरे रेड कॉरिडोर जो था जहां नक्सलाइट इन्वेस्टेड एरियाज है वहां आप सॉफ्ट थे। यू आर इनफैक्ट नॉट सॉफ्ट बट सपोर्टिंग रेड टेरर, अमित शाह जी का कहना है। हाल ही में 29 नक्सलाइट्स को हमारे यू नो आवर सिक्योरिटी फोर्सेस हैव एलिमिनेटेड 29 नक्सलाइट्स, उस पर भी बहुत सारे लीडर्स ऑपोजिशन के आलोचना करने लगे सरकार का, बोले कि वी आर स्ट्रॉन्ग वेयर रेड कॉरिडोर हो, रेड टेरर हो या कोई भी टेरर हो, मोदी सरकार विल क्लीन द एंटायर सिस्टम इन्फेस्टेड बिकॉज ऑफ द रॉन्ग पॉलिसीज ऑफ द कांग्रेस। और आने वाले 5 साल में अमित शाह जी ने गारंटी दिया विल टोटली एलिमिनेट द रेड कॉरिडोर एंड क्लेंज इट ऑफ नक्सलाइट्स। यू आर सपोर्टिंग रेड टेरर ऑल्सो, सर ऐसा है कि आप एक किसी भी को ब्रिटेन में एक इडियम ऐसा था कि अगर आपको कोई कुत्ते को भी अगर आपको मारना है तो पहले उसके ऊपर एक आरोप रखो कि वो ये तो बहुत काटता है या तो बहुत भोकता है, इसके बाद उसका गोली मार के खत्म कर दो तो आपकी कोई इंक्वायरी नहीं होगी। उस प्रकार से ये लोग काम कर रहे हैं। हर आदमी को जो इनके विचारों के प्रति अलग विचार रखता है, थोड़ा सा अलग लाइन पे चलता है, कुछ अलग विचार देता है, उसको सीधा नक्सलाइट के आप कहीं ना कहीं उसको नक्सलाइट से जोड़ देंगे और फिर अटैक करेंगे कि ये देखो क्या होगा है। हर आदमी देश में रहने वाला देश प्रेमी है, अपना देश के बारे में जब भी मामला आएगा तो आदमी को लगता है अरे मेरे देश के साथ ये अगर इसने ऐसा कर रहा है ये नक्सलाइट है जिसको तुम जेल में डालो। तो आपको खाली जो पिक्चर दिखानी है, जो 8-10 मोदी मीडिया वाले है वो डायरेक्टर इन लोग के अमित शाह जी और मोदी सरकार के बड़े लोग है, यही दिखाएंगे। कल तक राहुल गांधी जी को पप्पू ठप्पू बप्पू क्या क्या बोलते थे तो उसे हमारा कुछ नुकसान नहीं हुआ। इन्होंने हर प्रकार से कैरेक्टर असैसिनेशन कर डाला कांग्रेस के लीडरों का और सोचे कि कांग्रेस खत्म हो जाएगी, तो ऐसा कुछ भी सर, हुआ नहीं। सर ये बताएं, जरा पेचीदा सवाल है, पता नहीं आप इसका जवाब दे पाएंगे या देना चाहेंगे या नहीं देना चाहेंगे मालूम नहीं मुझे। सर परसों रामनवमी थी, जिसे प्रदीप जी ने अभी बताया कि सूर्य तिलक हुआ रामलला का, प्रधानमंत्री जी ने देखा सूर्य तिलक होते हुए, उसकी उसका वीडियो जो है वो हर जगह पे गया, वो अपने आईपैड जो है उसके ऊपर देख रहे थे, वो हर जगह पर हुआ। और उसके बाद राम जी की भी बात की गई, ये भी कहा गया कि कांग्रेस जो है वो शुरू से श्री राम के खिलाफ थी। सर ये धार्मिक चीज़ों के बारे में बात करना चुनाव के दौरान, आपको लगता नहीं है कि इलेक्शन कमीशन को इसका संज्ञान लेना चाहिए या आपके मुताबिक ये ठीक है? सर इलेक्शन कमीशन में ये जो मामला सुप्रीम कोर्ट में गया था आपको आइडिया है जी। किस प्रकार से ये लोग ने ये चयन करते हैं और इनके खिलाफ अगर एक लाइन आप बोल दो तो आपको 24 घंटे में अलग ही प्रकार का ट्रांसफर मिल जाता है, तो ये इनकी ताकत है, इनके हाथ में सब कुछ है। आप मोदी जी खुल्लम खुल्ला भगवान का नाम लेके मूर्ति लेके प्रचार करते हैं तो ये आपको याद होगा पूरे हिंदुस्तान में, मेरे को आपसे तो मेरा कम अनुभव है लेकिन हमारे अपने यहाँ भगवान का नाम लेके इलेक्शन हुआ था तो वो कैंसल हो गया था, मेरे को बिल्कुल याद है, खाली उनका नाम मुझे याद नहीं आ रहा, प्रेम कुमार क्या है, आपको ज्यादा मालूम होगा भाई, मैं ये चीज हुई थी। पर उस समय इस प्रकार से कार्रवाई की ताकत रखने वाली हमारी एक संस्था थी कि वो कर रही थी चुनाव आयोग, लेकिन आज की तारीख में चुनाव आयोग तो भारतीय जनता पार्टी का कोई ना कोई छोटा मोटा एक संगठनात्मक विभाग हो गया है, इस प्रकार से काम करता है। एक तो सामने विपक्षों को तो निवेदन लेने को उनकी इच्छा नहीं है, अगर निवेदन दे दिया तो पूरा चुनाव खत्म हो जाएगा तो भी उसमें कोई कार्रवाई करनी नहीं है आपको। जितने भी वोटों के गड़बड़ वाले मामले आते हैं कि आप किसको भी वोट दो वो जाता है बीजेपी के अकाउंट में, तो ऐसे मामले आने के बाद भी उसका आगे क्या हुआ होता है मालूम नहीं पड़ता। और हमेशा ये बीजेपी के साथ ही कैसा होता है, कभी 8-10 मशीन आपने ऐसी दिखाई क्या कि आपने वोट डाला बीजेपी को और वो गया कांग्रेस को, ऐसा एक भी आपने 10 साल में उदाहरण देखा क्या? सिर्फ बीजेपी के साथ ऐसा कैसे हो रहा है? ये चुनाव ये मशीनरी कहाँ रखती है? बीजेपी के गाड़ियों में से उनके आदमियों के नेताओं के गाड़ियों में से कैसे मशीन जब्त हुई, उसका आगे क्या हुआ, कितने लोग को सजा मिली, उसका कोई भी आज तक नहीं, आज तक उसके बारे में कुछ फॉलोअप किया नहीं है, कुछ नहीं आया उसके बारे में। जनरल साहब, प्रियंका गांधी टॉक टू पीपल एंड शी सेड आस्क अस द राइट क्वेश्चंस।
आप हमें सनातन धर्म के बारे में पूछे, पर यह भी पूछे महिलाओं के लिए, महिलाओं के लिए हम क्या कर रहे हैं, महिला सशक्तिकरण के लिए हम क्या कर रहे हैं। हम आपसे नारी शक्ति वंदन अधिनियम के बातें करते हैं, हम कह रहे हैं कि हम इन्फोर्स करने वाले, इमीडिएटली कमिंग इन पावर हम इन्फोर्स करेंगे, 10 साल रुकेंगे नहीं। प्रियंका गांधी नव नौजवानों के लिए अनएम्प्लॉयमेंट, पहली नौकरी पक्की, बोले उसके बारे में हमसे पूछे, आपसे पूछे आदिवासी, तो व्हाट इज गोइंग टू वर्क? यू नो पीपल आर गोइंग टू बिलीव प्रियंका गांधी व्हेन शी सेज हमें इस इश्यूज पे पूछे हम जवाब देंगे। आप इस पर बताइए, इज इट गोइंग टू वर्क मैजिक इन दिस इलेक्शन? जोनोगर साहब, बिल्कुल सर। देखो हर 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 मतदाता ये सोचता है कि ये चुनाव ने मुझे क्या दिया, इस चुनाव में जो सत्ता मिली जिस भी पार्टी को, उसके आने के वजह से मेरे बच्चों को नौकरी मिली क्या, मेरे मेरी बच्ची को सिक्योरिटी मिल रही है क्या, मैं जहां रह रहा हूं वहां की कायदा सुव्यवस्था ठीक है क्या, तो मैं वापस क्या इसको वोट दूं, या इन्होंने जो बोला वो नहीं किया करके नए पार्टी को मैं वोट दूं, या मैं नया और कुछ सोचूं, या फिर मैं नोटा पे जाके बटन दबा के आऊं। लोग ये सब विचार करते हैं। सिर्फ इतना है कि आज की तारीख में वो लोगों के विचार कहीं अच्छे जगह आने का कोई चांस नहीं है। तो सोशल मीडिया में जहां आप जैसे अच्छे लोग है जिंदा है, वहां ये सब निचली और ग्रास रूट की आवाज भी वहां पहुंच रही है। फिर आपने सनातन धर्म की बात की सर, सनातन धर्म के ऊपर भारतीय जनता पार्टी से हमको ज्ञान लेने की कोई आवश्यकता नहीं है, ये चंदा चोर कर लोगों की पार्टी है। सनातन धर्म की बात इनसे इनके मुंह से बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। आदरणीय डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर जी ने सनातन धर्म को क्रिटिसाइज किया था और उन्होंने 22 प्रतिज्ञा ली थी, उसमें उन्होंने भगवान नहीं मानने की अलग अलग उनकी कृति है, और वो 22 प्रतिज्ञा अगर मान लो आज की तारीख में बाबा साहेब अंबेडकर जी यहाँ होते, जीवित होते ये चुनाव के अंदर, तो क्या वो 22 प्रतिज्ञा लेने की यहाँ उनको परमिशन मिलती, या परमिशन मिलने के बाद पहले तो उनको ग्राउंड मिलता और बाद में इनको क्या जेल में जाने की व्यवस्था होती कि नहीं होती? तो ये आप सोचिए, जो आप अगर छोटे छोटे लोगों को सनातन धर्म के खिलाफ भड़का के बात कर रहे हैं, तो आप उनको गाली नहीं दे रहे, आप डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर जी को भी गाली दे रहे हैं। तो इस प्रकार साहब, अगर सिर्फ महाराष्ट्र की ही बात कर ले, महाराष्ट्र में एक तरफ प्रकाश अंबेडकर जी हैं, वो पोते हैं बाबा साहब अंबेडकर के, उसके अलावा मायावती जी हैं, इन सब लोगों ने अपने कैंडिडेट हर जगह पर खड़े कर दिए हैं। 2019 में भी इन्होंने बहुत डैमेज किया था कांग्रेस को, आपको लगता नहीं कि इस बार भी डैमेज होगा? सर सचिन तेंदुलकर का लड़का जो है वो सचिन तेंदुलकर जैसा तो नहीं बन पाया, वो भले उसके उसमें शक्ति है, उसके अंदर सब हार्मोन्स है, सब शक्ति है उसके अंदर, लेकिन क्या वो सचिन तेंदुलकर जी के आजू बाजू भी में जाने की कैपेसिटी उसकी आज की तारीख में है क्या? उसी प्रकार आप कोई बड़े लीडर का पोता पोती, कोई भी आपने छोटा या बड़ा कोई भी रिश्ता गिनवाया, तो उनके साथ इनकी कोई कंपैरिजन हो नहीं सकती, और इनको समझ में आना चाहिए। मैं आपसे पूछ रहा हूं कि जहां तक आपके वोट का सवाल है, आपका वोट कटेगा ना सर इन लोगों की वजह से? बिल्कुल सर, देखो ये लोग की क्या मजबूरियां है, दो प्रकार की मजबूरियां है, या तो अंबेडकर साहब जो हमारे महाराष्ट्र के अच्छे व्यक्ति है, अच्छे नेता है, उनको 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 जो डिमांड है जो देने की, वो चुन के आएंगी इस प्रकार से नहीं है वो सीटें। तो आज ये बहुत महत्व का और लास्ट का इलेक्शन है, इसे पकड़ के हम चल रहे हैं, तो इस समय पे थोड़ा सा त्याग उन्होंने करना चाहिए था, और वो ब्रिलियंट आदमी है, उसके लिए आदर हमारे पास है। अगर यही मायावती का जी का आपका मुद्दा है, तो वहां ये चीज अलग है, वहां इनके पीछे ईडी सीबीआई है, उसके लिए वो मजबूरी से सीट खड़ी कर रही है, और 5 साल में आपने उसकी आवाज कितनी बार सुनी कि ऐसा ऐसा हुआ, तो मायावती ने आगे आके कोई कमेंट दिया हो, ये 10 साल के अंदर मायावती जी का कौन सा आंदोलन उसने किया, और उनका कौन सा आंदोलन किसी टीवी ने चलाया? तो ये लोग ऑलरेडी सर मर चुके हैं पॉलिटिकली, हम लोग इतना ही बोल सकते हैं कि वो जिंदा है, इसलिए डायरेक्ट मरे नहीं इतना ही बोल सकते, बाकी एज अ पॉलिटिकल करियर वो जीरो हो चुकी है मैडम वहां की। और आदरणीय अंबेडकर साहब जो है उन्होंने थोड़ा दिल बड़ा करना था कि भाई मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन संविधान को तकलीफ पहुंचाने वाला वापस से सत्ता में नहीं आना चाहिए, ऐसा सोचने की उनको और ये विचार देने की उनकी जरूरत थी, पर कमी हो गई सर ये बात में। जुनागर जी, चाहे विदर्भ हो, मराठवाड़ा हो, पश्चिम महाराष्ट्र हो, अंबेडकर जी का अच्छा जहां भी उन्होंने गए बार भी कैंडिडेट्स पेश किए, 1-3 लाख वोट वहां ले लिए, और आप देखो किस प्रकार से आपको उद्धव ठाकरे जी कोंकण क्षेत्र में पावरफुल थे, वहां पर पूरे नारायण राणे जी फूट गए, यू नो एकनाथ शिंदे जी ठाणे से,
दीपक केसरकर, उदय सामंत, जो दिग्गज नेता थे उद्धव ठाकरे जी, वो पूरे आकर बीजेपी के साथ जुड़ गए। आप पश्चिम महाराष्ट्र में शरद पवार जी को बारामती में ही डैमेज हुआ है, बारामती में शरद पवार जी को आजकल कैंपेन करना पड़ रहा है, तो आप इसको कैसे देखते हो? तो ये सब देखते हो क्या लग रहा है कि इलेक्टोरेट इलेक्शन वन साइडेड होगा महायुति की तरफ? बिकॉज जहां आप है आपके पूरे बैशन अशोक चौहान जी मराठवाड़ा में पूरे डैमेज हो गए आप, तो क्या ये वन साइडेड इलेक्शन होगा जुनर के साथ महाराष्ट्र में? सर ये पूरा वन साइड इलेक्शन होगा पूरे देश में, और वो वन साइड इंडिया की तरफ से होगा, इंडिया को वोटिंग होगा उस तरफ से, वो वन साइड होने वाला है। भारतीय जनता पार्टी को कहीं भी मुंह दिखाने की जगह बचने नहीं वाली पूरे देश में, और विदर्भ मराठवाड़ा की आप बात कर रहे हो वहां तो इन लोग का सुपड़ा साफ है। ये आदरणीय गडकरी जी की अगर सीट चुन के आई तो आप बहुत बड़ा भाग्यशाली समझ लेना, वरना उनकी सीट भी खतरे में है, ये मार्केट हो रही है। लेकिन जुनकर साहब आप इतने ही ज्यादा आप बड़े आशावादी दिख रहे हैं, अभी उम्मीद है आपको कि आप बहुत अच्छा करेंगे, लेकिन हाल ही में जो स्टेट्स में चुनाव हुए उसमें तो हम लोगों को भी ये लग रहा था कि राजस्थान और मध्य प्रदेश में आप जीतेंगे, लेकिन आप नहीं जीत पाए वहाँ भी। अगर ऐसी बात थी तो वहाँ पर तो आपको जीतना चाहिए था, क्यों नहीं जीते? नहीं, ये भी आपने बहुत सही कहा, पर हर वक्त हर चुनाव अपने अलग प्रकार से लड़ा जाता है, अलग प्रकार का एक कुछ ना कुछ मुद्दा लेके आता है। अभी मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि हम तो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ लड़ ही रहे, पर उसके आगे जो एक साइलेंट चीज है जो दिख नहीं रही कि सर जनता खुद ये चुनाव लड़ रही है भाजपा के अगेंस्ट। आप इस चीज को शायद आपने उतना अंदर ग्रास रूट में जाके उसका अंडर करंट आपको शायद वहां तक नहीं महसूस हुआ, पर मैं आपको बताता हूँ, ये पार्टियां तो लड़ी रही है लेकिन पब्लिक आम जनता खुद, ये अपना इलेक्शन है, किसान खुद ये सोचता है, ठाकुर खुद ये सोचते हैं, महिला खुद ये सोचती है कि हमको कोई पार्टी ने बुलाया नहीं बुलाया कोई फर्क नहीं पड़ता, हम जाके वोट देने वाले जहां का कैंडिडेट बीजेपी के कैंडिडेट को हरा सकता है उस आदमी को वोट मिलेगा। फिर आप वहां अंबेडकर जी का कोई खड़ा कर दो या तीसरा और कोई खड़ा कर दो, उनका जो गए समय वोट मिला वो इस समय मिलेगा, ये उनका भ्रम भी टूट जाएगा और ये भ्रम टूटना जरूरी है। तो सबसे बड़ी एक ही लाइन की अगर मैं बोलूं ये बात, तो भारतीय जनता पार्टी को हराने के लिए पूरे देश के मैक्सिमम जितने भी वोटर है सब उतर रहे हैं, उतरेंगे और इनको घर पे भेजेंगे। राजा की आत्मा, राहुल गांधी जी का ये स्टेटमेंट बहुत सिग्निफिकेंट था। उन्होंने कहा कि राजा की आत्मा ईवीएम में है, राजा की आत्मा ईवीएम में है, वीवीपैट जो है वोटर को दीजिए, वो स्लिप लेकर वोटर खुद एक डब्बे में डाल देगा और उस डब्बे का 100% गिनती होना चाहिए, देन ओनली द इलेक्शन विल बी फेयर एंड ट्रांसपेरेंट, दैट वाज राहुल गांधी जी कहना। तो दो चीजें इसमें राहुल गांधी जी का, क्या आपको डर लग रहा है कुछ होने वाला है चुनाव में, आप मोदी जी आराम से जीत जाएंगे, या फिर एक आपने हमेशा फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस के बात किए जोनकर साहब? सर उन्होंने जो बात की है उसमें क्या गलत किया आप मुझे बोलिए, कि अगर आपको सचमुच वोट अगर आपके पास है और आपको अगर मिलने वाले है 400 सीटें आपकी आ रही है, तो आपने तो एक घंटे में बोलना चाहिए बाबा होने दो, कोई प्रॉब्लम नहीं, हमारी ताकत है, हम चुन के आने वाले हैं। आप ये कॉन्फिडेंस भारतीय जनता पार्टी के पास क्यों नहीं है, क्यों वो डरती है गिनाने को? हमारा तो काम ही बोलना है सर, हम तो अपोजिशन में बैठे हुए। अगर आप इतने स्मार्ट हो और आपका हर मॉडल अलग अलग जगह तालुका में गया, गुजरात मॉडल सक्सेस है, विश्व गुरु हो गए सब कुछ, आप भगवान के बाद, भगवान को भी आपने लाया, राम जी को भी आपने लाया, राम जी इसके पहले थे ही नहीं, तो ये सब इतनी शक्ति महाशक्ति आपके पास है, तो आप या तो ये बोल दो कि ईवीएम को आग लगा डालो, ईवीएम मशीन चाहिए ही नहीं, हम जैसा जूना था बैलेट पेपर का वैसा करते, वैसे आवाज करो, अगर वो भी नहीं करने की आपकी शक्ति तो कम से कम व्याप के अंदर जो डब्बे में जा रहा है वो उसको गिनने दो। आप क्यों गिनने नहीं देते, क्यों चुनाव आयोग विरोधी पार्टियां जबकि उनको दिखा दी मशीनें हमको दो, हम काम करके दिखाएंगे आपको, उसको भी वो सेम चीजें नहीं मिलती, उनको भी परेशान किया जाता है। जब इस प्रकार से कोई सत्ता के लोग काम करते हैं तो पक्का संदेह निर्माण होता है कि बिल्कुल मशीन में कोई गड़बड़ी है, और इन लोग की स्टाइल है काम करने की, वो पहले से 15 दिन पहले से बोलना शुरू कर देते हैं, पेपर में छपवाना शुरू करते हैं, चैनलों पे दिखवाना शुरू करते हैं, तो बाद में गड़बड़ कर ही देंगे। तो कोई कहने का मतलब ये हुआ, आइडिया दिया था, तो कहने का मतलब ये हुआ कि आज की तारीख में जो मेन स्ट्रीम कॉर्पोरेट मीडिया है, जो बड़े बड़े चैनल है, बड़े बड़े पत्रकारों वाले चैनल जो है, वो अभी ये कह रहे हैं कि मतलब बीजेपी के 400 बार पक्के,
लाके एक माहौल बन जाए पूरे देश में कि भाई 400 आ गए, और जिस दिन असल में 370 के ऊपर आ जाएंगे, भले जैसे मर्जी आए, हर एक को विश्वास हो जाएगा कि असल में जीत गए। कहने का मतलब यह हुआ। कहिए सर। नहीं, आपका परफेक्शन, आपने परफेक्ट बात बोली है। वो पॉइंट वही है कि आप मुझे बताओ कि 400 की लड़ाई आपको जीतने के लिए, 400 आने के लिए, ऐसा हर घर में एक राम राज्य की स्थापना हुई है, आपको पगार मिल रहे 5-5, 10-10 लाख रुपया पगार, बड़े लोग ले रहे, बच्चे लोग कोई भूखे नहीं सो रहे, कोई कुपोषण से कोई मर नहीं रहा, और तो औरतें रात को 1-2 बजे भी बिंदास रस्ते पे घूम रही है, बहुत मस्त काम चल रहा है, हर बच्चे को अच्छे सुविधा मिल रही है, अच्छे सुविधा स्कूल में जा रहा है, बढ़िया हो रहा है। ये अगर ऐसा वातावरण पूरे देश में अगर आपको दिख रहा है, तब आप बोलो कि 400 के ऊपर हम जाएंगे, हम भी मानेंगे कि नहीं नहीं ये बात बराबर है। आप में हिम्मत नहीं है, वो आपने आप वाले को जेल में डाल के रखा है, एक एक को आप ईडी सीबीआई इनको प्रचार करने को देते नहीं, हमारा जो पार्टी का फंड है वो हमारे लोगों तक जाने नहीं देते, आप वहां अलग अलग प्रकार से रोक करते, पैसा दबा के हमारा फंड जो लोगों से आया है जिसका पूरा रिकॉर्ड, ट्रैक रिकॉर्ड आपके पास है, उसके बावजूद आप हमको डराते, मतलब सामने वाले लोग के आपने हाथ पांव बांध दिए और बोलते अभी मेरे साथ दौड़ के दिखाओ। साहब आप ये बताएं कि जहां तक आपका सवाल है, फिर आप इसके बारे में, मतलब जिस प्रकार एक फोकस तरीके से ध्यान केंद्रित करके जिस प्रकार एक कैंपेन होनी चाहिए, वो मुझे फीलिंग नहीं आ रही है। ये बात ज़्यादा अक्सर प्रदीप जी कहते हैं कि 2014 में वो फीलिंग आ रही थी कि मोदी जी इधर, मोदी जी उधर, ये वो मतलब लोग जो है, अरे मोदी जी का भाषण आ रहा होता था, लोग बाथरूम नहीं जाया करते थे, वो तो कुछ मिस ना हो जाए। वो फीलिंग आज की तारीख में क्यों नहीं आ रही है कांग्रेस से? अगर ऐसी बात है, अगर मान लीजिए जैसा आपने कहा कि जनता जो है वो लड़ रही है चुनाव, वही जो है वो बीजेपी के खिलाफ है, तो फिर ऐसी फीलिंग क्यों नहीं आ रही है? क्यों नहीं लोग जो है सब लोग खड़े हो जाएं, कहें कि यार राहुल गांधी को सुनना है, बहुत बढ़िया आदमी, वो हमें सुनना है, तो ऐसी फीलिंग क्यों नहीं आ रही है सर? पता है ना सर, मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूँ कि यही फीलिंग है आपको, आपको थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि अभी काफी जगह जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी, अरे और कितनी मेहनत करवाओगे हमसे यार, सिर्फ हम ही से मेहनत करवाओगे क्या सर? बाकी सब कहाँ है तुम्हारे? सर 4:30 सुबह 4:30 पौने 5 को मैं खुद उनके साथ गया हूँ भारत जोड़ो यात्रा का, 4:30 बजे उठ के सर, वहाँ 50,000 आदमी साथ में चलते है, औरतें चलती है, छोटे छोटे बच्चे हाथ में, ठंडी है, उसके बावजूद बच्चे को गोद में लेके लोग 10-10 किलोमीटर 20-20 किलोमीटर 25-25 किलोमीटर उनके साथ चले हैं सर। ये अंडर करंट है, और लोग क्या करने वाले हैं ना, लोग जब लोग करते हैं ऑपरेशन तो मालूम नहीं पड़ता, बड़े से बड़े नेता को घर पे भेज देते हैं, तो वो चीज हो रही है सर। ये जो 2014 में ये लोग आए ना, तभी हम लोग को थोड़ा सा हम लोग को ओवर कॉन्फिडेंस हो गया था, ऐसा समझो, हमको कभी लगा नहीं था कि ये लोग, अरे ओवर कॉन्फिडेंस नहीं हो गया था, आप लोग डर गए थे, सीधी सारी बात है। अब बेचारे पवन बंसल को उठा करके उसको बोल दिया रिजाइन कर दो, बाहर कर दो, अशोक चव्हाण जी को उठा करके बोल दिया रिजाइन कर दो, अरे क्या गलती करी उन्होंने यार, मतलब मेरी बात सुनिए, एक फ्लैट के ऊपर आपने मुख्यमंत्री को निकाल दिया आपने, उधर पवन बंसल जी के किसी भांजे ने, भतीजे ने उनके घर का फोन इस्तेमाल कर लिया, तो पवन बंसल जी की क्या गलती है, उनको भी बिठा दिया घर पे आपने। तो मेरा ये कहना है कि मतलब और तो और छोड़िए, कैबिनेट रेजोल्यूशन पास किया गया, उसके बाद एक खाली पेपर ला करके राहुल गांधी जी उसको फाड़ते हैं और कहते हैं मैं ये सोचता हूं इसके बारे में, तो आप मुझे बताइए मतलब क्या है? आज की तारीख में डॉक्टर मनमोहन सिंह को लोग याद करते हैं, जैसे आप भी बता रहे थे कि जब मार्केट में $154 पर बैरल ऑयल बिक रहा था, तब यहां पर 61-65 से 71 रुपये पेट्रोल बिक रहा था, ऐसा कंट्रोल किया था प्राइस डॉक्टर मनमोहन सिंह ने। ये सब बातें तो आपको लोगों के बीच में जाके बोलनी पड़ेगी ना। मैं आपको एक छोटा सा एक आपको एक एग्जांपल देता हूँ धनंजय जुनकर साहब, आप तो बड़े यंग हैं, आपको कहाँ से याद होगा, हम भी उस वक्त बच्चे ही थे, कुछ ज़्यादा बड़े नहीं थे, स्कूल ही पास किया था उस वक्त हमने। 1980 में जब कांग्रेस वापस आई है ना, 1979 के चुनावी कैंपेन में, प्रदीप जी सुनने वाली बात है, इंदिरा जी के वक्त लोगों ने, कांग्रेस ने सिर्फ प्राइस लिस्ट छापी थी कि 1976 में प्याज की यानी कांदे की प्राइस इतनी थी, बटाटे की इतनी, वटाने की इतनी, लहसुन की इतनी, दाल की इतनी, और आज इतनी है, सिर्फ प्राइस लिस्ट छापी थी। मैं आपको बता रहा हूं
जनता पार्टी उड़ गई और उसके बाद आज जनता पार्टी कहां है किसी को मालूम नहीं है। मेरा ये कहना, आपका काम तो बहुत आसान है, आपको तो सिर्फ प्राइसलेस छापनी है, सोशल मीडिया पर ही छाप करके दे दीजिए, अभी तक मुझे तो नहीं मिली है। तो आप कह रहे हैं आप मेहनत कर रहे हैं, क्या मेहनत कर रहे हैं सर, आप बताइए ना। जोनों के साथ बोलिए बोलिए। हाँ सर, हाँ नहीं, मुझे मुझे लगा आपका आवाज मुझे नहीं आ रहा क्या इसके लिए। तो देखो आप, आपने आपने बहुत सही कहा और मैं सोचता हूँ कि आपने हमारी तारीफ की है कि आपने पवन बंसल जी का रेजिग्नेशन कैसे ले लिया, अशोक चव्हाण जी का रेजिग्नेशन कैसे ले लिया। आपने मुझे और मेरी पार्टी को क्रिटिसाइज नहीं किया है सर, इसलिए नहीं किया है कि हम लोग ईमानदार है। इसमें आपको ये मालूम पड़ गया कि हम लोग ईमानदार है। अरे प्राइस लिस्ट क्यों नहीं छापते हो? नहीं नहीं, उसकी लिस्ट क्यों नहीं छापते? उसका उसकी भी बात पे हम लोग बिल्कुल करेंगे। और कोई नई चीज अगर आपसे हमको सीखने को मिलती है तो वो आपका ये शो तो हम आगे भी भेजते ही है, सब जगह हमारी पार्टी में चला ही जाता है आपकी सब कटिंग्स वगैरह, और जो जो आपने अच्छे अच्छे आइडिया बोली होती है वो उसका बिल्कुल इम्प्लीमेंटेशन और सोच पार्टी बिल्कुल। अगर ऐसी बात है तो कांग्रेस के हेडक्वार्टर्स में मैं बिल भी भेजता हूँ साथ में कि भैया ये चेक भी भेज देना, जो आप इतने इतनी बड़ी बड़ी एजेंसीज को जो आप पैसा वैसा दे रहे हैं कुछ यहाँ पर भी भेज दीजिएगा। लेकिन चलिए जुनेकर साहब, अभी 6 phases और हैं, इट इज स्टिल नॉट टू लेट, अभी भी आप मेहनत कर सकते हैं। लेकिन अभी सबका मानना ये है, क्या है, एक छोटी सी बात आपके सामने रखना चाहता हूँ प्रदीप जी, सॉरी, आई होप यू डोंट माइंड। क्या कि जिससे भी बात करो वो यार ना खुश है, वो कहता मैं खुश नहीं हूं, मैं खुश नहीं हूं तो किसको वोट दोगे? वो बोलते हैं इधर देंगे, इसको देंगे, उसको देंगे, लेकिन आएगा तो मोदी। ये क्या, ये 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 क्या मसला है? हम वोट देंगे किसी और को लेकिन आएगा मोदी, ये मामला क्या है, ये जरा बताएं। ये दो प्रकार है सर, एक तो ईवीएम का ही मामला हो सकता है, क्योंकि अगर कुछ भी गड़बड़ हो गई और अगर आपको ये एक ही आदमी वही चुन के आने वाला है तो वो एक ही चीज हो सकती है कि ईवीएम में गड़बड़ है। और दूसरा, आप हमेशा बोलते हैं कि अगर मोदी नहीं तो कौन, दूसरा कौन आदमी चाहिए। आप सब लोग पत्रकार इस प्रकार का और काफी लोग बीजेपी के प्रवक्ता भी बात करते हैं, अगर मोदी जी नहीं तो कौन। तो ये जो प्राइम मिनिस्टर हमारे मनमोहन सिंह जी थे, उसके पहले हम मनमोहन सिंह जी नहीं तो कौन, नेहरू जी नहीं तो कौन, इंदिरा गांधी जी नहीं तो कौन, ऐसा नहीं। मैं तो ये बोलता कि कोई भी चलेगा लेकिन मोदी जी नहीं चाहिए। हमारा अभी ये कहना है कि हमको कोई भी सामान्य आदमी चलेगा जो देश पे प्रेम कर रहा है और ये ईडी सीबीआई से तकलीफ देके हैरान करके लोगों के घर में घुस के रात बेरात उनको अरेस्ट करो, जेल में डालो, गलत प्रकार की धारणा लोगों में, डरा डरा धमका के वोट चाहिए, डरा धमका के इनको इलेक्ट्रोल बॉन्ड के लिए पैसे चाहिए, वैसा करने वाला आदमी हमको नहीं चाहिए। लेकिन उसी वहीं पर आपके सभी लोग जा रहे हैं सर। प्रदीप जी आपको सवाल पूछना चाहेंगे, क्योंकि मुझे ये समझ नहीं आती, अगर देश का रुख इतना खिलाफ है बीजेपी और मोदी जी के प्रति तो फिर कांग्रेस के ही खुद नेता क्यों जा रहे हैं उधर? प्रदीप जी नहीं, वही आपके स्पोक्स पर्सन भी गए यहाँ पर, अशोक चव्हाण, विनीत देवरा, बाबा सिद्दीकी जितने बोले सब 110 मास उस तरफ जा रहे हैं। और हमारे बड़े अच्छे मित्र, सबसे अच्छे मित्र अभी जौनपुर में लड़ रहे हैं बीजेपी की, बीजेपी के चुनाव चिन्ह पे। सर कमाल है सर, ये मैंने कभी सोचा नहीं था कि कभी ऐसा होगा। कृपा शंकर सिंह जी जितना लॉयल कांग्रेसी मैंने अभी कभी नहीं देखा लाइफ में, वेरी फ्रेंकली। जितना कांग्रेस के लिए उन्होंने काम किया, मतलब कोई कभी मान नहीं सकता था कि ये कांग्रेस को छोड़ के चले जाएंगे। और सोनिया जी पे किताब भी लिख रहे थे, हर पन्ना एक एक पन्ना हर दिन कृपा शंकर जी लिखते थे सोनिया जी के बारे में, और किताब लिख रहे थे सोनिया गांधी जी के बारे में। इतने समर्पित एक नेता चले गए आपके, जुरो के साहब दोष कहीं और है या अपने अंदर ही है? जुनकर साहब क्यों जा रहे हैं लोग छोड़ के आपको? जुनकर साहब I think we've lost him. There seems to be some sort of a problem around. All right, I think he's already said whatever he wanted to say. I thank you so much for telling me ke frame freeze ho gaya. Mujhe dikh raha hai freeze ho gaya. Thank you so much. Right, and I think from whatever reports we are getting from Jodhpur, Kripa Shankar Singh is likely to win. Pradeep ji. Do 2.5 lakh voters jitne wale hain Kripa Shankar Singh ji. Bhale jo marzi kuch bhi keh le, seedhi saadhi baat hai. Matlab Now, सर जहाँ बीजेपी कैंडिडेट्स जो भी आप देखो, बीजेपी पूरे संगठन में एक स्पिरिट है, बोले कोई कैंडिडेट ने खड़ा से मोदी जी खड़ा है, एवरी कॉन्स्टिट्यूएंसी उनका ये कहना है कि मिस्टर मोदी पार्टिसिपेटिंग इन आवर कॉन्स्टिट्यूएंसी, मिस्टर मोदी इज आवर कैंडिडेट, इज आवर कैंडिडेट। तो एवरीवेयर
पूरे जितने आप कैंडिडेट पूरे देश में जितने बीजेपी के झगड़े पर कैंडिडेट्स है, इट इज मिस्टर मोदी हु इज बीइंग फील्डेड. मिस्टर मोदी इज फाइटिंग द इलेक्शंस. हमारे भी क्षेत्र में मोदी जी है, ये क्षेत्र में मोदी जी है. तो कृपा शंकर, मोस्ट ऑफ द पीपल, इट्स गोइंग टू बी अ वॉक थ्रू वेयर दीज थिंग्स आर कंसर्न, वेयर बीजेपी इज कंसर्न, बिकॉज एवरीबडी इज गोइंग टू वोट फॉर प्राइम मिनिस्टर मोदी. बोले हमारा कैंडिडेट ये नहीं है, हमारा कैंडिडेट प्राइम मिनिस्टर मोदी है. So that is बाकी संगठन में और बीजेपी में हमने ये देखा कि आप कैंडिडेट, अभी कोई भी कैंडिडेट, कोई भी कॉन्स्टिट्यूएंसी में आप वर्कर से पूछो कि ये ठीक है क्या कैंडिडेट. I wanted to ask you this. I wanted to bounce this off you. I'm sorry, we couldn't talk about it earlier. I suddenly remembered. Before we go to Mr. Sanjay Dwivedi of the Uddhav Thackeray Sena, we'll go to him in just a minute. I think he's connected. You know, Mohan Bhagwat ji said that the RSS will not be celebrating its 100th anniversary. Aaj unhone kaha hai ki hum apni 100vi varshgaanth celebrate nahi karne wale, because we are not here for our own personal ego. We are here for national development. Ye varshgaanth, wo varshgaanth, RSS wo aisa nahi hai ki wo hum log apni mahatta ko, apni mahanta ko logon ke samne hum log pesh karein. हम लोग काम करने वाले लोग हैं. व्हाट यू मेक ऑफ दिस सर? वो तो है ही. अभी आर्टिकल 370 हो, राम मंदिर हो, दीस आर थिंग्स दैट आर थॉट अनबिलीवेबल. ये हो ही नहीं सकता. एंड दैट हैज बीन अचीव्ड. इट हैज बीन अचीव्ड एंड मोर देन बीजेपी, इट वाज द आरएसएस एजेंडा कि ये समर्पित थे पूरे अखंड भारत के लिए. आरएसएस एंड बालासाहेब ठाकरे एजेंडा. बिल्कुल बिल्कुल. आर्टिकल, यस, आर्टिकल 370 हो, राम मंदिर हो, यूनिफॉर्म सिविल कोड बाकी है. तो they have achieved more than जो 70 years of independence, 70 plus years of independence, ये सब एक खाब था, ये कभी हो ही नहीं सकता. ठीक है, इलेक्शन मैनिफेस्ट आए, कुछ लोग बोले ये चाहिए ये चाहिए, आखिरकार ये हासिल हुआ. इट्स अ ग्रेट अचीवमेंट, इट्स अ फंटास्टिक अचीवमेंट. नो प्राइम मिनिस्टर ऑफ फ्री इंडिया हैज अचीव्ड एक्चुअली व्हाट हैज बीन डन नाउ, व्हाट प्राइम मिनिस्टर मोदी हैज अचीव्ड. सो लेट्स आस्क मिस्टर संजय द्विवेदी दैट. द्विवेदी जी नमस्कार. जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव. द्विवेदी जी, आर्टिकल 370 रिपील हो गया, एब्रोगेट भी हो गया, 35A भी रिपील हो गया. मैं अपने दर्शकों की जानकारी के लिए फिर बता दूं, 35A वो सेक्शन था जिसके तहत हिंदुस्तान का कोई भी शख्स कश्मीर में प्रॉपर्टी नहीं खरीद सकता था, वो भी रिपील हो गया. राम मंदिर भी बन गया. अब ये जो चीज़ें थीं, ये बाला साहब ठाकरे के दिल को बड़ी प्रिय थीं, वो मोदी जी ने घर को दिखा दिया है, लेकिन आप फिर भी मोदी जी के खिलाफ हैं. द्विवेदी साहब, ये क्या है, बताएं सर. नहीं बजाज जी, देखिए, मोदी जी के खिलाफ नहीं है ये शब्द कहना, अकेले मोदी जी के खिलाफ नहीं है, माननीय प्रधानमंत्री जी के खिलाफ कोई नहीं है, या बीजेपी के खिलाफ कोई नहीं है. हम लोग तो राजनीतिक दल है, राजनीतिक दल में खिलाफत किसी व्यक्ति विशेष के लिए नहीं होती है. राजनीतिक दल बनते हैं, अपने अपने सिद्धांतों बनते हैं, उनके अपने उद्देश्य होते हैं, उनके अपने किस तरह से हमें संगठन चलाना है, किस तरह से नहीं चलाना है, तमाम चीजें ऐसी होती हैं. लेकिन आज अब अगर मैं आज बात करूं, अगर माननीय मोदी जी का या भारतीय जनता पार्टी या एनडीए गवर्नमेंट की बात करूं, तो संविधान सुरक्षित नहीं है. अब आप पूछे संविधान सुरक्षित क्यों नहीं है, दल बदल कानून लागू है देश में. ये इससे पहले जो सरकारें रही हैं, जब तुम्हें दल बदल ज्यादा होता था तो कांग्रेस सरकार थी, उन्होंने दल बदल कानून का एक अध्यादेश लेके आए, कानून बनाया, लेकिन पहले था 1/3, अब 2/3 मेजोरिटी कर दी गई कि टोटल 2/3 मेजोरिटी हो, वो अपना एक पार्टी बनाए और अपना अलग अपना रास्ता चुने. ये चीज थी. आज क्या हुआ, एनसीपी और शिवसेना के दो लोग अलग हुए और उनको चुनाव आयोग ने नाम दे दिया, तो ये दरअसल कानून का उल्लंघन है, जिसके लिए माननीय सुप्रीम कोर्ट ने भी चीज कही है. अब आइए भाई, संवैधानिक संस्थाएं ने किया, उनका सब दुरुपयोग हो रहा है. तो इस तरह की चीजें हो रही है. महंगाई ऑलरेडी बढ़ी हुई है, बेरोजगारी ऑलरेडी बढ़ी हुई है, जिसमें हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी का दिमाग नहीं जाता. इलेक्टोरल बॉन्ड, जिस इलेक्टोरल बॉन्ड को लिए माननीय प्रधानमंत्री जी सही बता रहे हो, तो वो सही कैसे हो सकता है? आज देश में महंगाई भी ज्यादा है, बेरोजगारी है, इसमें तो कहीं ना कहीं पैसा डंप हुआ था. तो आज भारतीय जनता पार्टी का खाते में 20,000 करोड़ से ज्यादा पैसा आया,
तमाम कार्यालय अपने हजार कार्यालय उनमें अपने पैसा लगा, तो जो ये पैसा डंप हुआ अगर ये जनता में आता, हम तो बार बार ये बात कहते हैं लगातार मांड को जो पैसा कैसे आया, ये ईडी गई छापे मारे, सीबीआई गई छापे मारे और उन कंपनियों ने बीजेपी को चंदा दिया, तो ये चीजें जो सब तो चूंकि माने सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो जांच हुई है, जो उनका वर्डिंग था जो उसमें कहा गया, उन्होंने भी इस चीज के लिए कहा है कि तो अमाउंट गलत है। तो इस तरह के देश में जो राजनीति की जा रही है, हम सभी इंडिया गवर्नमेंट इंडिया गठबंधन के लोग उस चीज का विरोध कर रहे हैं कि सरकार ऐसी होनी चाहिए जो जनता के लिए हो, जनता के भले के लिए हो। अब आपने 15 किलो चावल गेहूं दे रहे हैं, बड़ी बड़ी बातें 80 करोड़ लोगों को दे रहे हैं, 140 करोड़ जनता, 80 करोड़ लोगों को आप गेहूं चावल दे रहे हैं, वही 15 किलो चावल में क्या पूरा महीना परिवार का निपट जाएगा? नहीं निपट सकता ना। देवेदी जी आप देखो बीजेपी का टैगलाइन क्या है, बीजेपी का टैगलाइन है जो राम को लाए हम उनको लाएंगे, जो राम को लाए हम उनको लाएंगे। बोले कि एक है कि इंडिया अलायंस के बॉर्डर पूरे घटक दल जो बोले सनातन धर्म के खिलाफ, गवंडिया गठबंधन सनातन धर्म के खिलाफ, राम लल्ला सूर्य तिलक जिस प्रकार से 500 साल के बाद ये पूरे देश ने देखा और ये 500 साल के बाद हासिल हो गया। मोदी जी बीजेपी का कहना है मोदी जी, ये मोदी जी जो कर सकता है उसका एक जबरदस्त एग्जाम्पल है। तो उनका कहना है जो राम को लाए हम उनको लाएंगे, क्या यही होने वाला है इलेक्शन में द्विवेदी जी? देखिए मैं बहुत स्पष्ट एक चीज बता दूं आपसे, अभी दिल्ली वाला मुकदमा चला सुप्रीम कोर्ट में, जिसमें माननीय सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली गवर्नमेंट के पूरे अधिकार दे दिए थे, आपको याद होगा अभी कुछ दिन पहले जजमेंट है, लेकिन ये अध्यादेश लेके आए और इन्होंने क्या किया, उसको फिर राज्यपाल को दे दिया पूरे अधिकार, उसके लिए अध्यादेश आ सकता था, लेकिन राम मंदिर निर्माण के लिए आप अध्यादेश लेके नहीं आए। अगर आप अध्यादेश लेके आए होते और जो बातें आप कह रहे हैं कि सब किसी जो समर्थन नहीं कर रहा सनातन धर्म विरोधी है या राम मंदिर के विरोधी है, अगर वो अध्यादेश का विरोध करते तो जनता मानती कि उन्होंने अध्यादेश का विरोध किया, इसलिए राम मंदिर विरोधी है ये। आज माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ये गाया, ऐसे नरसिम्हा राव थे ढांचा बांधने में गिराया गया, ढांचा जब 4-5 घंटे में ढांचा गिरा है और माननीय नरसिम्हा राव जी उन्होंने फोन तक अटेंड नहीं किए, कमरे बंद हो गए, तो कांग्रेस इसको ले लेती कि सर ढांचा हमने गिरवाया, ये राम मंदिर का ताला खुला। जब राम मंदिर का ताला खुला तब भी कांग्रेस ही गवर्नमेंट थी, उन्होंने चीज कर ली। तो धार्मिक जहां आस्था का विषय आता है वहां पे अगर आप राजनीति करेंगे तो कुछ ही जनता इसको स्वीकार कर सकती है, लेकिन 99% जनता इस चीज को स्वीकार नहीं करेगी कि आप आस्था के विषय को, हमारे भगवान है उनको भी आप कह रहे सामने लेके आए। अरे आप ही गवर्नमेंट ना होती, अगर दूसरे लोग गवर्नमेंट होती होती या कांग्रेस होती तो उस सुप्रीम कोर्ट का पालन कराए होते, तो आप तो पालन करता है ना एक आदेश का, तो आप कैसे कह रहे थे उसमें आए? तो ये चीजें जो राजनीति में चल रही है इसी का विरोध है देश में, जो इंडिया गवर्नमेंट बनी इंडिया गठबंधन ने जो बनाया बना है वो सिर्फ यही कर रहा कि आप दूसरे पहले राम विरोधी। अब जब काला तीन काले कानून लाए थे 700 लोग मर गए, आप जो किसान बैठे हुए थे उनको कहते थे अभी आतंकवादी संगठन से है, ये गलत है ये सही है, हमने जो कानून बनाए वो सही है, तो आपने तीनों कानून वापस क्यों लिए? अगर तीनों कानून आपने वापस लिए हैं और उससे पहले 700 लोग बलिदान हो गए तो गलती किसकी आएगी? है सरकार ही गलती है। आज आज जो जो राष्ट्रीयकरण ये दे रहे हैं, आज अडानी या जो भी लोग हों उनको हवेलियां दे रहे हैं, तेल दे रहे हैं, एयरपोर्ट दे रहे हैं, तो जो ये इसका विरोध चल रहा है। इससे पहले जो गवर्नमेंट थी उन्होंने ये सब संस्थाएं लगाई थी कि इसमें रोजगार बढ़ेगा, देश में कुछ अच्छे लोग निकलेंगे, लेकिन आज क्या हो रहा है, सब चीजें बेची बेची जा रही है। द्विवेदी जी आज प्रधानमंत्री प्राइम मिनिस्टर मोदी यूपी में थे, यूपी में उन्होंने अखिलेश यादव पर आलोचना किया, बोले कि आप अपने आप को यदुवंशी मानते हो, यदुवंशी आप अगर यदुवंशी हो तो कांग्रेस के साथ आप कैसे खड़े हो? कांग्रेस ने द्वारका का श्री कृष्ण नगरी द्वारका का अपमान किया है, और जो पार्टी ने श्री कृष्ण द्वारका
द्वारका का अपमान किया हो, यदुवंशी अखिलेश यादव उनके साथ कैसे है, यह गठबंधन चल नहीं सकता, यूपी के लोग माफ नहीं करेंगे, तो क्या क्या रिजल्ट दिख रहा है द्विवेदी जी, क्या रिजल्ट दिख रहा है यूपी में राम कृष्ण इस चीज पर बीजेपी और योगी आदित्यनाथ? एक बात कहना चाहूंगा प्रदीप जी बोलिए बोलिए। इससे पहले जो हमारी सरकारें थी, जो माननीय प्रधानमंत्री होते थे, वो जो बात करते थे वो देश की समस्याओं में लेके एक चर्चा करते थे, लेकिन आज के हमारे प्रधानमंत्री हैं, क्योंकि संवैधानिक तो व्यक्ति है, वो ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए, वो नवगोदरा में वो मछली खा रहे हैं, फलाने जगह गए, ये चीज हो रही है। आज तक मैंने जितने भाषण सुने होंगे माननीय प्रधानमंत्री जी के, कहीं उन्होंने जनता के लिए कोई कंक्रीट बात नहीं की होगी। देखिए आप प्रधानमंत्री हैं, 2014 में चल गया, 2019 में चल गया हवाबाजी कि हम 2 करोड़ नौकरी देंगे, 15 लाख पैसा देंगे, काला धन वापस आएगा, 100 दिन में काला धन वापस आ जाएगा, जीएसटी हम लागू कर रहे हैं, इससे फायदा मिलेगा। तो जो ये सब चीजें आपने कही, ये हम पेट्रोल दाम जिसका विरोध करते थे, डीजल पेट्रोल का, गैस जिसका विरोध करते थे, वो आज 1,000 रुपए हो गया। अगर 2014 से पहले सब्सिडी देके अगर 400 रुपए हमको सिलेंडर मिल रहे थे तो आज क्यों नहीं मिल रहा है? तो द्विवेदी जी, द्विवेदी जी जो आप बोल रहे हैं उसमें कोई भी ऐसा तथ्य नहीं है जो गलत है, बिल्कुल ठीक बोल रहे हैं, एक एक चीज जो आपने कही है बिल्कुल ठीक है, लेकिन मैं आपसे जानना चाह रहा हूं सर, हवा क्यों नहीं बन रही है? जो आप बोल रहे हैं, लोगों को जिस प्रकार अभी तक सड़क पे आना चाहिए था इन इश्यूज को लेकर के, साहब नौकरी नहीं है, एब्सोल्युटली ट्रू, मैन्युफैक्चरिंग कम हुई है, इंडस्ट्री कम हुई है, छोटी छोटी दुकानें जो किराने की दुकानें थी अपने आसपास जो थी, मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बात कर रहा हूँ, साथ में जो छोटी सी बनिए की दुकान थी वगैरह वगैरह सब बंद हो गई हैं, लेकिन लोग जो हैं वो बाहर आकर के अपना रोष प्रकट क्यों नहीं कर रहे, बताएं सर। यहाँ पे सत की लड़ाई चल रही है, सत की लड़ाई चल रही है। इससे पहले 45-50 साल कांग्रेस ने राज्य किया, बराबर आते थे माननीय मनमोहन सिंह, 10 साल प्रधानमंत्री रहे, 2004 में आए, 2009 में फिर आए, 2014 से ये आज शायद जो समझ रही जनता, इन चीजों को समझ रही है कि जो हमारी मूलभूत सुविधाएं हैं उनके उनके बारे में भी बरगलाया जा रहा है कि आपने 80 करोड़ जनता को अपने चावल गेहूं दे दिया आपने, लेकिन उनकी जो व्यवस्था होनी चाहिए थी, जिस तरह से देश को बनना चाहिए, जिस तरह देश का विकास होना चाहिए, लेकिन विकास 2 तरह के होते हैं, एक तो पेपर पे विकास होता है, एक जनता में विकास होता है। जो बात आप कह रहे हैं अच्छी बात कह रहे हैं, मुझे याद है जब अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री थे, उसके बाद जब चुनाव हुआ है तो साइनिंग इंडिया के बाद चुनाव लड़ा गया था जी। और ये बिल्कुल लग रहा था कि साहब सरकार ही आ जाएगी दोबारा, फिर उस समय माने अडवाणी जी के साथ किया गया था, वो बनने वाले थे, मतलब हम जो हमें याद है भी, तो दोबारा सरकार अटल बिहारी वाजपेयी की नहीं आ पाई, और मनमोहन सिंह में ये लग रहा था सरकार नहीं बन पाएगी, लेकिन जनता ने सरकार बना के दी, गठबंधन सरकार बनी। तो ऐसा नहीं है, जनता आप देखिए आज भारतीय जनता, आज बीएसपी के 240 विधायक यहां जीते थे उत्तर प्रदेश से, आज 1 विधायक है, जनता तो वही है ना, जनता में चेंज नहीं हुआ ना। सपा के किसी जमाने में 224 विधायक जीते थे, और इससे पहले चुनाव 45 विधायक थे, इस बार 125 विधायक है, तो जनता वही है देखिए। लेकिन जनता बाहर नहीं निकलती है, हम लोग जो समाज सेवक मानने अपने को, चाहे राजनीतिक मान लें, हम अपनी बात आपके डिबेट के माध्यम से, आपके चैनल के माध्यम से ज्ञापन दे के उठा सकते हैं। और आज के समय में क्या है, आप अगर ज्यादा बोलेंगे, इससे 2014 से पहले क्या थी, बीजेपी के सांसद, बीजेपी जो सांसद थे वो सिलेंडर लेके धरना प्रदर्शन करते थे जी। उनको कोई रोक टोक नहीं थी, लेकिन आज क्या है, आप विरोध करिए, आप ईडी आपके घर पे आ गई, सीबीआई आपके घर पे आ गई,
जो हमारे देखिए लोग कहते थे जमात उनकी नहीं हो रही, मतलब आप लोगों ने गलती कर दी, जमानत नहीं हो रही, मतलब आप लोगों ने गलती कर दी, उसी का मतलब कि मैं उसी बात हूँ, जमानत जमानत नहीं हो रही है जैसे अरविंद केजरीवाल ने कहा जी। तो भाई सुप्रीम कोर्ट हो, हाई कोर्ट हो, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हो, इन कोर्टों का एक नियम है हमारे ऊपर, आपने अरविंद केजरीवाल के ऊपर कोई आरोप लगाया है उसका एक नियम है कि वो इश्यू करेंगे उसके लिए उसका उनका जवाब आएगा, आप जवाब देंगे, तो एक प्रोसेस है, ऐसा नहीं है कि आपने गैर जमात कर लिया और तुरंत जवाब मिल गई, अब ऐसा नहीं होता है, तो एक प्रोसेस वहां पे है, वो भले 6 महीने बाद आए, संजय सिंह जी छूटे, संजय राउत जी जमानत हुई, तो आज जो आप हंसी उड़ा रहे हैं कि आप क्यों हंसी उड़ा रहे हैं, ये आपको लग रहा है केजरीवाल से हमको खतरा था, इनको जेल में डाल दीजिए तो शायद आपकी सीटें कम हो जाए, लेकिन जब मैंने एक बात देखी है बहुत, जब दमनात्मक कार्रवाइयां होती हैं किसी भी राजनीतिक दल द्वारा, तो वो दल जो है वो दल निश्चित रूप से नीचे की तरफ जाने लगता है, अगर दमनात्मक कार्रवाइयां आपने शुरू की, चाहे किसी समय का आप देख लीजिए, कहीं का भी देख लीजिए आप, जब दमनात्मक कार्रवाई ज्यादा बढ़ने लगती है तो उसका जो जो चरम होता है वो नीचे गिरने लगता है, तो भाजपा जो कार्य कर रही है आज वही कार्य हो रहा है कि दमनात्मक स्थितियां जो पैदा कर रहे हैं, लोगों को सही सुविधाएं नहीं दे रहे हैं, आज विकास के नाम पे झूठ बोला जा रहा है, जुमलेबाजी माननीय प्रधानमंत्री कर रहे हैं, बड़ी शर्म की बात है। दिवाकर जी, प्राइम मिनिस्टर मोदी महाराष्ट्र में थे, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने कहा कि उद्धव जी का नकली सेना है, उद्धव जी का नकली सेना है, बोले कि बाला साहब ठाकरे जी के विचार से बहुत दूर चले गए उद्धव ठाकरे जी, और दूसरे दिन अमित शाह जी आए थे, उन्होंने कहा कि नकली उद्धव सेना भी है, नकली शरद पवार जी के पार्टी भी है, और आधा कांग्रेस है, हाफ कांग्रेस, आधा कांग्रेस, इनका तीनों मिलकर कोई एजेंडा नहीं है, इनका कोई दिशा नहीं है, कोई डायरेक्शन नहीं है, और महाराष्ट्र में इनको कोई सफलता हासिल नहीं होने वाला है। तो ये स्टेटमेंट कैसे देखते हो, क्या सचमुच आपका पूरा पार्टी डिप्लीटेड है, नकली है, कैसे देखते हो, हाउ पीपल आर गोइंग टू व्यू द स्टेटमेंट? द्विवेदी जी देखिए, मैं स्पष्ट बता दें आपकी बात, चिराग पासवान को लिया, परिवारवाद वहां नहीं है, उससे पहले चाचा जी को लिए थे, उनके 5 विधायक लिए थे, अब चिराग पासवान को लिए, परिवारवाद नहीं है, अपना दल को लिए है, परिवारवाद नहीं है, अब आप 40 विधायक आपने तोड़ लिए, विधायक तो आज थोड़ा टूट रहे, दरबदर कानून क्यों बनाया गया था कि इंदिरा गांधी से पहले से शरद पवार जी ने पार्टी तोड़कर उन्होंने अपनी पार्टी बनाई, इंदिरा गांधी ने अपनी पार्टी बनाई, आज जो कांग्रेस है वो ओरिजिनल कांग्रेस नहीं है, आज कांग्रेस आई है, जो मानी इंदिरा गांधी जी ने बनाई तो उन्होंने पार्टी बनाई और उनको लोगों ने चाहा तो उन्होंने सत्ता पे राज किया। अगर आपको हमसे हमारे विचारों से सहमत नहीं, हमारे राजनीतिक दल है तो आप जाइए पार्टी बनाइए, चुनाव में आइए, आप अगर अच्छे होंगे तो लोग आपको जानेंगे, हम नकली होंगे तो हम बाहर हो जाएंगे, लेकिन आपने अच्छी से तुम्हें मैंने नहीं रखा, आपने चुनाव द्वारा उनको असली बना दिया, हमको नकली बना दिया, तो चुनाव आयोग किसी को नहीं बना सकती है, चुनाव आयोग सिर्फ सिंबल दे सकती है, मैं बार बार ये बात कह रहा हूँ, चुनाव के माध्यम से जो आपने देना है वो चुनाव का काम ये नहीं है, राजनीतिक पार्टी का नाम देने का राजनीति उनका काम सिर्फ है, चुनाव चिन्ह देने का, पढ़ लीजिए चुनाव का पूरा पढ़ लीजिए, चुनाव का काम सिर्फ एक है, चुनाव चिन्ह देने का, राजनीतिक दल गठन जो है वो एक अलग होता है, वो पेश किया जाता है, जमा किया जाता है, उसके आधार पर सिंबल रिजर्व होता है, तो अगर आप उनको देख के हमें नकली बता रहे हैं तो जनता बताएगी ना असली कौन नकली कौन, भाई हम कहते चलिए मान ली बात, अभी हमारा चुनाव हुआ था, उससे सबसे पहला चुनाव हुआ था जिसमें हमारे मसाद एक प्रत्याशी जीता, उसमें क्यों नहीं उन्होंने खड़ा किया अपना प्रत्याशी, नहीं खड़ा किया, चुनाव चले गए और पार्टियां बढ़ गई, एक नाम उनको मिल गया, एक नाम उनको मिल गया, मसाद हमको मिल गया, उनको दूसरा मिल गया, 6 महीने बाद आपने शिवसेना उनको दे दी, जब चुनाव हो रहा था वो उसमें हमने प्रत्याशी क्यों नहीं खड़ा किया, तो सबसे बड़ी गलती चुनाव की यही है कि चुनाव को देखना चाहिए था कि चुनाव है और इनका प्रत्याशी खड़ा नहीं हो रहा है तो इन्होंने पार्टी डिवाइड कैसे कर दी, मैं सबसे बड़ा सवाल मेरा है आज इस देश से द्विवेदी जी, है कि द्विवेदी जी जो आप बोल रहे हैं,
अभी जो खबर आ रही है उसके हिसाब से ये लग रहा है कि शायद शिंदे साहब की जो शिवसेना है उनको शायद 10 के करीब सीटें मिल रही हैं, जहां तक मेरा ख्याल है 12 या 13 भी नहीं मिल रही हैं, हो सकता है 8 भी हो जाएं। तो वो अपने वर्कर्स को, मैं हर एक से सवाल पूछता हूं, जो लोग उनके साथ आए हैं उनको फेस कैसे करते होंगे कि यार सिर्फ 8 के 10 सीटें लेने के लिए हम इस तरफ आ गए। उधर देखिए उद्धव ठाकरे जी को 21 सीटें, सर 21 सीटें एमबीए ने दी हैं उद्धव जी को, यहां पर मतलब 10 सीटों में निपटा दिया और कह दिया लेना ले लो वरना दो और कम कर देंगे। ये क्या है, दो प्रत्याशी बदल दिए, दो प्रत्याशी बदल दिए जी। अब देखिए बिल्कुल इसी से जो आपने बात अभी कही ना, आपने पूरी बात अपने आप कह दी, हमारी बात आपने कह दी कि जिस शिवसेना को 2019 में 22 सीटें बीजेपी ने दी थी, आज बीजेपी जान गई कि इनकी स्थिति वो नहीं है, एनसीपी की स्थिति वो नहीं है, हमने धर्मवाद छुड़ाया है, हमने शिवसेना छुड़ाई है। लेकिन जो ओरिजिनल शिवसेना, अगर ओरिजिनल ही होती माने प्रधानमंत्री जी यही गलत हो गए ना, वही तो झूठ का पुलंदा माने प्रधानमंत्री जी, कहना नहीं चाहिए झूठ बोलो झूठ बोलो, झूठ राजनीति करो, झूठ बोले रहो झूठ, तो झूठ के जुमले के पुलंदा है। हमने साथ अपने लाइफ में, मेरे 60 साल उम्र में मैंने ऐसा प्रधानमंत्री नहीं देखा जो इतना झूठ बोलता हो और झूठ बोल के राजनीति कर रहा हो, बस टोटल झूठ है। शब्द उनका जो है मैंने आपको नहीं बोला कि झूठ ना हो, आप नकली उनका नकली माने उदो ताकते हैं तो इनको 22 सीटें आपको देनी चाहिए थी। हम कहा मना कर रहे हैं आपसे, आपने 22 सीटें आपको माने सिंधिया जी को देनी चाहिए थी, 22 सीटें हमको मिली थी। इसके मतलब जो उद्धव जी जो है वो उद्धव जी है, जो सिंधे है वो सिंधे मतलब असली उद्धव जी है और नकली सिंधे जी है, ये माने प्रधानमंत्री जी ने खुद सिद्ध कर दिया। अब वो कुछ झूठ बोले उसका कोई मतलब नहीं, जनता जानती है कौन सही है कौन असली है कौन नकली है। द्विवेदी जी, मोदी जी के हर सभा में, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के हर सभा में वो लोगों से पूछते सलाह मशवरा, बोले कि लोगों से बोलते कि देखो मोदी जी के एक काम करोगे, मोदी जी के एक काम करोगे आप, मोदी जी का ये काम करना कि मोदी गारंटी, आप पब्लिक में जाइए, आपके एरिया क्षेत्र में जाइए और जिन जिन को मोदी गारंटी का लाभ हुआ नहीं है, लाभार्थी नहीं मिला, आप उनका नाम रिकॉर्ड कीजिए और उनको कन्विंस कीजिए कि आपको अगर मोदी गारंटी हासिल नहीं हुआ, घर पानी शौचालय अलग अलग प्रकार के, तो मोदी जी का गारंटी मैं लेता हूं, यानी आम आदमी। तो इस प्रकार से कॉन्फिडेंस, द्विवेदी जी ये कॉन्फिडेंस है कि लोगों से संपर्क कर रहे हैं, बोले आप मोदी जी हो, आप मेरे प्रतिनिधि हो, आप जाके उनको न्याय देंगे। और आप तो कैसे आप देखते हो नया कैंपेन, हमने देखा पहले देखा नहीं था इसे द्विवेदी जी। प्रदीप जी जनता सामने बैठी आप कुछ भी बोलिए हाँ करेगी वो, 13 चीजें ऐसी जो मैं गिना सकता हूँ आपको भी, जो इन्होंने गारंटी जिसकी ली थी वो आज तक पूरी नहीं हुई, सभी नई गारंटी फिर ये दे रहे हैं। भाई हम 13 गिना दें आपको, 2 करोड़ नौकरी पर ईयर 15 लाख रुपए, 100 दिन में कालाधन वापस आ जाएगा, कालाधन वापस आ जाएगा, जब उन्होंने जीएसटी लागू तब इन्होंने कहा, मतलब ऐसे करके हम 13 चीजें आपको बता सकते हैं जो इन्होंने कहा था कि ये हो जाएगा लेकिन आज तक क्या हुए। हम प्रधानमंत्री की बात कर रहे हैं, हम बीजेपी बात नहीं कर रहे हैं। अगर देश का प्रधानमंत्री झूठ बोले, जुमलेबाजी करे तो उस देश का विकास कैसे होगा, वो देश कैसे आगे बढ़ेगा, मैं नहीं समझ पा रहा हूं चीज। तो जो आज ये बात कह रहे हैं वहां पे, क्योंकि इनको मालूम है इसलिए पूछ रहे हैं वहां पे, ये इसलिए पूछ रहे हैं कि इन्होंने किया कुछ नहीं, ये सिर्फ दिखाने के लिए बोल रहा है कि साहब आप बोलिए कि हमने किया कि नहीं किया, या जाइए पता लगाइए। जब चुनाव आ गए तब ये पूछ रहे हैं किसको मिला किसको नहीं मिला, ये तो चुनाव से पहले जो जानना चाहिए था किसको मिला किसको नहीं मिला। तो ये खुद जान रहे हैं कि जो गारंटियां दी गई है वो सिर्फ 2% लोगों को मिली है। अब सिलेंडर बांटे गए, सिलेंडर बांट दिया आपने भाई, 1000 रुपए 1100 में कौन भरवा पाएगा सिलेंडर, आपने बांध दिया शौचालय होने चाहिए। आप बिहार में जाके सर्वे करा लीजिए, आप तो इतने बड़े चैनल है पूरे इंडिया में आता है, आप 10 गांव करवा लीजिए कितने शौचालय बने, आपको जो बने भी होंगे वो यूज नहीं हो रहे होंगे,
तो इस तरह की जो चीजें हैं, जो जो झूठ बोलने की चीजें हैं, ये देश देख रहा है, जनता देख रही है। भाई हम तो कह सकते हैं जनता से, हम जनता से बात कर सकते हैं कि आज जैसे हमको नहीं मिल रहा, आज महंगाई बढ़ी है तो उसकी मार मैं भी झेल रहा हूं। अभी नवदुर्गा था हजार रुपए किलो, आपका हजार रुपए किलो था आपका मखाने, ये और तो महंगे थे और चीजें, तो इस तरह की महंगाई जो आप 1200 हो गया सर, मखाना 1200 है, आप 1200 का हजार 1200 में बता दो जी, 1200 रुपए मखाने। अब आप बताइए जो नवदुर्गा मगर गरीब आदमी रह रहा है, नवरात्र का फास्ट कैसे रखेगा? करेक्ट करेक्ट, कैसे वो रखेगा बताइए जी, दुरुस्त बात। तो ये मतलब तो ये सब आपके मुताबिक द्विवेदी जी, आपके मुताबिक इन सब चीजों का प्रभाव पड़ेगा वोटिंग पर? जब आज भी वोटिंग करी होगी लोगों ने, तो ये सब सोच के की होगी आपके मुताबिक? देखिए मैं यही आपसे कह रहा हूँ, 10 साल जनता ने मौका दे दिया। आज की डेट में कहीं पे भी आप जाए, आप तो महाराष्ट्र में देख लीजिए, मैं कह रहा हूँ 40 सीटों से कम अगर आ जाए तो आप कहिएगा मुझसे, इनकी 6-7 सीटें ज्यादा है तो कहिएगा, आप बिहार चले जाइए। मतलब महाराष्ट्र में 40 सीटें किसकी सर? महाराष्ट्र में 40 सीटें एमबीए की या बीजेपी की? एमबीए, मैं वही कह रहा हूँ, एमबीए 40 सीटें कम नहीं है, मैं यही कह रहा हूँ आपसे, 40 से कम। देखिए ऐसा होता है कि 2004 में चुनाव थोड़ा, आज जो बात कही एक चीज मैं क्लियर कर दूंगा आपको, 2004 में चुनाव हुआ, प्रधानमंत्री घोषित नहीं था, इनकी तरफ से घोषित थे बीजेपी की तरफ से, कांग्रेस से घोषित नहीं था प्रधानमंत्री। माननीय मनमोहन सिंह आए, 10 साल उन्होंने राज किया, उस समय चंद्रशेखर जो मुझे याद है, चंद्रशेखर बिल्कुल खजाना खाली करके चले गए थे, शायद आपको भी याद होगा, हमारी जो हमारी पॉलिसियां इतनी गड़बड़ हो गई थी, हमारी इकोनॉमी इतनी गड़बड़ हो गई थी, जिसको उन्होंने रिफॉर्म करके बढ़ा के जिस स्थिति में लाए थे वो, अब डीजल क्रूड ऑयल 3 गुना था उस समय, लेकिन उन्होंने रेट नहीं बढ़ने दिए, ये होता है शासन सत्ता चलाने का तरीका। लेकिन आज क्या है, क्रूड ऑयल सस्ता है, रेट आप बढ़ाते चले जा रहे हैं, आप सब्सिडी हम नहीं देंगे साहब, आप 2 रुपए सब्सिडी वापस ले आती बैंक में, पर 250 रुपए वापस आते थे 2014 से पहले, तो इस तरह से देश को आप चलाएंगे ठीक है, सत असत की लड़ाई चल रही है, रावण भी इस दिन राज किया, रावण ने भी राज किया था थोड़ी ना, रावण भी किया था, सोने की लंका बनाई, ये बनाई, तमाम चीजें बनाई, एक गलती हुई खत्म हो गए, सिकंदर भी लूटने आए थे, सिकंदर भी लूटे, हिटलर साहब थे वो भी समाधान। यूपी में शत प्रतिशत, योगी आदित्यनाथ कह रहे हैं कि यूपी में शत प्रतिशत होगा, 80 के 80, 16 कम था, ये बार 16 भी पूरा होगा। मोदी जी कह रहे हैं कि योगी आदित्यनाथ 2014 और 2019 का रिकॉर्ड तोड़ेगा योगी जी, तो क्या शत प्रतिशत यूपी देख रहे हैं बीजेपी यूपी में? नहीं नहीं, ऐसा ना कि इतना संभव नहीं है बिल्कुल, ये तो जो कह रहे हैं तो हम भी कह सकते हैं 80 सीटें हम जीतेंगे, हम बिहार में 40 सीटें जीतेंगे, यहाँ 80 सीटें जीतेंगे, 25 सीटें वहां जीतेंगे, कह रहे कुछ भी कह रही थी आप, लेकिन समीकरण इस समय बदले हुए हैं बिल्कुल, इसका समय समीकरण बहुत चेंज है, समीकरण में अंतर है, जो हमारी इंडिया गवर्नमेंट जो इंडिया गठबंधन बनाया है बहुत सोच समझ के बनाया गया है, वो तो एक मोदी जी उनके पास है, हमारे इंडिया गठबंधन में सब मोदी है, हर राज्य हमारे एक मोदी है, हमारे हर मोदी करके चुनाव लड़ा जा रहा है, हमारे यहाँ हर राज्य में एक एक मोदी है, आप यूपी चले आइए अखिलेश यादव, आप उधर बिहार चले जाइए तेजस्वी यादव, महाराष्ट्र आइए उद्धव ठाकरे शरद पवार जी, लेकिन तो हमारे तो अच्छा ये बताइए द्विवेदी जी, चलते चलते ये बता दीजिए, ये मेरी बात जरा मुझे जरा समझ नहीं आई, बता समझ तो आई लेकिन फिर भी क्या है कि पहले कभी ऐसा होता नहीं था, तो इसलिए मुझे जरा ये परेशान कर रही है बात, ये तेजस्वी यादव मछली खा रहे थे, फिश खा रहे थे, यार मैं भी खाता हूँ, तो मतलब वो बोलने की क्या जरूरत पड़ गई, मेरे को तो ये समझ में नहीं आया सर द्विवेदी साहब, ये क्या है अब वो कोई फिश खा रहा है, कोई मटन खा रहा है, कोई कुछ और खा रहा है, मतलब मैंने जो शुरू में बोला आपसे, शुरू में मैंने दिया था प्रधानमंत्री के बारे में, मैंने यही बात आपसे कही कि नवदुर्गा में वो मछली खा रहे हैं, रानी जगह खा रहे ये कर रहा है, महाराष्ट्र में गए ये कर रहा है,
हमने आज तक भाषण में नहीं सुना क्या दे रहे हैं या क्या किया, कितना किया, क्या किया। एक प्रधानमंत्री अगर केंद्र चुनाव चल रहा है तो विपक्ष चाहिए कुछ भी बोले, विपक्ष के बोलने के बाद कुछ होता ही नहीं है, वो अपना इनके बारे में बोले। लेकिन आप तो कम से कम अपनी उपलब्धियां बताइए। हम 20 मिनट के भाषण में आप 1 घंटा भाषण दे रहे हैं, तो 20 मिनट में अपनी उपलब्धि तो बताइए ना। आपने क्या कर दिया भाई? सुई से हवाई जहाज यहाँ बन रहा है, भामा अनुसंधान केंद्र है, एयरपोर्ट बने हुए हैं, प्लेन बन रहे हैं, ये इनके सरकारों से पहले पहले चल रहा है। IIM है, मेडिकल कॉलेज है, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र है, तमाम है, सब कुछ है इंडिया में। आपने अगर किया होगा तो सड़क शायद सड़क को 200 किलोमीटर बढ़ा दिया होगा, इससे हमने कोई नेम नया काम नहीं किया आपने, जो सरकारें करती है। तो आज तक हमने तो किसी भाषण में नहीं सुना है, ये आप सुन के देख लीजिएगा भाई, इससे पहले के कि किसी भाषण में ये कहा हो कि हमारे केंद्र सरकार की ये हमारी हमने किए काम, ये गारंटी हम दे रहे हैं, फलानी चीज आयुष्मान भारत हमने दिया, पक्के मकान दे रहे हैं। हवाबाजी है, नहीं हवाबाजी चल रही टोटल कार्य हवाबाजी था टोटल। कितना पैसा चला गया, इतना पैसा जाने के बाद इतने मकान बन गया होंगे, इतना पैसा चला गया, इतने संतान मिल गए होंगे। तो जो हवाबाजी चल रही है देश में, ये समाप्त होनी चाहिए। इसलिए मैं बार बार कह रहा हूँ इंडिया गठबंधन इस बार सरकार बनाएगा। द्विवेदी जी, मगर प्राइम मिनिस्टर मोदी जी का यह कहना है कि हिंदुओं के आस्था स्थल को ठेस पहुंचाना। बोलो जब मुगल साम्राज्य जन तो होता था, हार जीत जो भी होता, पर जाके मंदिरों को तोड़ना, मंदिरों को इसलिए तोड़ता था कि हिंदुओं के आस्था स्थल को तोड़ना है, वही मच्छी खाने के श्रावण के महीने में आपको उसका फिल्म बनाकर पूरे दुनिया में वायरल करना, ये दिखाना कि हमको उस आस्था स्थल को ठेस पहुंचाना है, नहीं तो वीडियो बना के पूरे दुनिया। तो ये आस्था स्थल को ठेस पहुंचाने वाली बात है, हिंदुओं के आस्था को ठेस पहुंचाने वाली बात है, उस चीज को हाईलाइट किया है मोदी जी ने। असल में प्रदीप जी समस्या ये है, इनके मंत्री दिलीप खाए, गाय का वीप होता है गाय का मांस, ओपनली कहते हैं चुनाव में। अभी इन्होंने सांसद टिकट दिया, उन्होंने भी कहा कि हम दीप खाते हैं। आप डायरेक्ट दीप की बात कर रहे हैं, पिछले जब चुनाव हो रहे थे उसमें एक मंत्री थे, उन्होंने कहा मैं दीप खाता हूँ। तो इस तरह की जो बातें करते हैं, पहली बात तो इसका तो आम चर्चा नहीं होनी चाहिए। ये चुनाव के भागों नहीं, बिल्कुल 100% नहीं। कौन क्या खा रहा, कौन क्या पहन रहा, कौन क्या कर रहा, उसके अंदर कितनी आस्था है, कितना विश्वास है, कितना क्या है, वो हम तय नहीं करेंगे। हम जब आप में जब उसके पूजा करने लगे, मैं तो रोज सुबह पूजा करके निकलता हूँ, करते बात हर आदमी जरूरी नहीं पूजा करके निकले, उनकी अपनी आस्था अलग है, उनका अपना विश्वास अलग है। तो जो भारतीय जनता पार्टी जो स्थितियां पैदा कर रही है कि साहब उन्होंने खा ली तो अरे मंदिर हाथ वहां तोड़े जाते थे, मंदिर तो जो बाबर वगैरह थे, जो इससे पहले जो अंग्रेजी जो विदेशी आक्रांता आए थे देश में, उन्होंने मंदिर तोड़े ना। कि आज की जनता ने मंदिर तोड़ रही है, पिछले 70 सालों में बताइए कहां किसका मंदिर, कौन सा मंदिर टूट गया? हम तो नहीं देख रहे कहीं का मंदिर टूट गया हो या कहीं की मस्जिद टूट गई हो। तो जो इस तरह की भाषण देना प्रधानमंत्री जी के लिए, ये मैं नहीं समझता हूँ, ये चीजें अच्छी हैं। इस तरह की भाषा इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए चुनाव में, और इसीलिए इंडिया गठबंधन को जनता देख रही है, जनता समझ रही है, और जनता का प्यार मोहब्बत जनता का मिल रहा है प्रदेश में। इंडिया गवर्नमेंट सरकार बनाएगी ये निश्चित जान लीजिए आप, इनकी सरकार अभी नहीं बन रही है केंद्र में, ये बिल्कुल निश्चित जान लीजिए आप। राइट, थैंक यू सो मच सर। द्विवेदी साहब बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बड़ा मजा आता है आपके साथ बात करके, और आपका पर्सपेक्टिव सुन के बहुत जबरदस्त, एक ए, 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 एक तरीके से हर विषय के ऊपर कुछ नई रोशनी आप जरूर डालते हैं, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सो मच सर, जय सिया राम, हर हर महादेव। द फर्स्ट फेज इज ओवर एंड वी आर वेल looking at areas where the BJP is not too strong. I think the BJP will start fighting in its strength areas from the second phase.
if the BJP performs well, say in Tamil Nadu, where all 39 constituencies have gone to the polls, or in Western Maharashtra, in Western Uttar Pradesh, where they won 5 seats last time, that'll be a huge bonus. That'll be a huge lift for the BJP. But BJP, sir, has to win seats in Tamil Nadu. Just you say that the vote share is going to increase. Today, Annamalai says the vote share is going to increase. Everybody that says that won't be. That's not enough. I mean, ultimate test is of victory is winning seats. You Pradeep need ji, to win. The Congress's vote share had gone up in Rajasthan, but they lost. They lost. That's it. So no, it even Prime Minister Modi vote share badne se unka kuch hone wala nahi. He needs. If he says 370, if he's aiming for 370, Tamil Nadu has to win seats. He has to get 10 seats in Tamil Nadu. Kerala. He has to win seats in Andhra Pradesh. Telangana jeete thoda usko aur badhana padega. Karnataka sweep karna padega. Ji, jaise pehle kiya tha. Bilkul sir. So, you know, these things will not work. You have to win. If BJP wants to attain 370, it has to get seats in these southern states. I think even if they have to retain their 303, they will have to win in some southern states, because it will be very difficult for the clean sweeps or the 100% record that they had in 2019. Agar aap dekhe, Rajasthan mein, Gujarat mein, Haryana mein, Himachal Pradesh mein, Uttarakhand mein, har jagah par 100%, wo har baar nahi hota sahab. तो वहां पर कुछ ना कुछ जो जहां पर घाटा होगा उसका लाभ अगर दक्षिण से मिलता है तो ही जाकर के बैलेंस होगा, अदरवाइज वन नेवर नोज व्हाट कुड हैपन. सो ये 5 स्टेट्स हैं, यू नो, यू गॉट वेस्ट बंगाल, दे कैन ऐड अनदर टैली ऑफ 16 सीट्स इफ दे रियली डू वेल. दे गॉट 18 लास्ट टाइम. यस तो टोटल जो माइनस करके जो डेफिशिएंसी है उसमें अगर 50% भी बढ़ गया है तो यू नो दे हैव अचीव समथिंग. नॉर्थ ईस्ट जितने हैं 14 है, तो इन दैट देयर परफॉर्मेंस, बिकॉज आसाम दे ऑलरेडी परफॉर्म ऑप्टिमम लेवल. यस, तो नॉर्थ ईस्ट है, 1+1 इसे चलते हैं सब जगह. दिस 5 स्टेट्स कंसोलिडेशन विल सी देम थ्रू. अदर्स इट्स डिफिकल्ट, इट सीम्स टू बी डिफिकल्ट आल्सो. वेल, इट सीम्स टू बी डिफिकल्ट टू गेट टू 370. यस सर, 370 सीम्स लाइक अ वेरी फार अवे फिगर एट द मोमेंट, बट वन नेवर नोस. This is an election. You don't know. So, but we don't know what BJP has got up their sleeve in the next few days. That's right. It'll be somebody eating beef. One never knows. I mean, if you can show somebody eating fish, you can show somebody eating beef as well. But anyway, that is just about it on this show from both Pradeep ji and myself. Keep watching Nation Now. We'll of course bring you our perspective on the elections and what's happening in the country. That's just about it. Pradeep, I think we had a plan to bring in Mr. V.N. Kumar. He has something big lined up, isn't it? Maybe tomorrow, we'll try and get him tomorrow. Yes. Something big has happened as far as the Tirupati temple is concerned, which was being built over here. Tirumala temple, which was being built over here in Maharashtra. Something big has happened. So I think we'll have... I think all the environmentalists have some new stories for them. It's Talan Dayanand, or yes. Zoru Batena, or V.N. Kumar. There's even Rohit Joshi. Rohit Joshi. Yes. You got a lot of development where all these environmentalists are concerned. And they still haven't stopped working. Isn't that amazing? Fantastic. Absolutely amazing. Right, that's just about it from both Pradeep ji and myself. Aap sab log dekhte rahe Nation Now. We'll of course be back with you tomorrow. Tab tak ke liye, namaskar. Jai Hind, Jai Maharashtra, Jai Bhavani, Jai Shivaji. Subscribe zarur kare channel ko. That's it. That's the bell. That is the bell. Zaroor subscribe karein channel ko. You know what to do. We have done our duty. Now it is your turn to do your duty. Subscribe to the channel. Send in your responses. We got a lot of responses for Nizamuddin Rain yesterday. We will try and read some out tomorrow. And chalte chalte, Jai Siya Ram, Har Har Mahadev. Har Har Mahadev.